Good morning, everyone. So we are on to session number one now. Ma'am, please confirm, can you hear me clearly? Yes, sir. Okay, we'll proceed now. Well, for next 90 minutes or so, we'll be having discussions on the topic, a practical approach to sample design. And I came to know that you people have requested for this particular topic. In fact, this topic is bread and butter for me, and I'm known for this particular topic only. Well, so for next 90 minutes, our major thrust area will be on how to determine sample size. Just going through the list of participants in this particular workshop, I came to know that many of you are already doctorate, and I believe that you must be working as a PhD supervisor, and I believe most of you must be pursuing PhD, or most of you must be writing your papers. So in all this particular context, sample size determination is supposed to be one of the important issues, and I'd like to focus on the sample size determination part in next 90 minutes. Otherwise, the topic is pretty comprehensive. Well, I will start my discussions with this particular slide. If you don't mind, I will like to talk using two languages, Hindi and English, just to make the things more comfortable and understandable. Well, sampling की जब बात होती है तो mostly ये topic ज्यादा relevant होता है survey based projects के लिए, और आपको भी मालूम है research करने की methods होती है, चार methods है जिसमें survey is one of the most commonly used and popular method among the research scholars of social sciences, commerce, management and interdisciplinary subjects, you can say. And even sampling has got its applications in technology, medicine and even science projects, you can say. So again, this topic is pretty relevant for the science, engineering, technology and medicine research scholars as well. The third method, and you know very well ki science, engineering, technology, medicine, all these research scholars, they conduct their research studies using experimentation method. And the third method, which is being popularly followed by the research scholars belonging to humanities or the language or literature, you can say, they typically follow qualitative research, you can say, and in general they focus more on secondary data studies method. And the fourth method, which has been popular in what we can say the behavioral sciences, that is called as observation based method. So jo main sampling ki baat kar raha hu, ye zyada applicable hai experimentation mein aur social sciences mein. But yahan se aage, jaise mujhe ek major kaam aaj ke session mein diya gaya hai ki sample size fix kaise karte hai scientific ways mein, uske upar focus rahega. Par wahan pe jaane se pehle ek bar quickly thoda sa hum log aaj ke lecture ki outline dekh lete hain. देखिए, ये स्टेप्स है जो हम लोग रिसर्च करते वक्त जनरली फॉलो करते हैं सोशल साइंसेस में, सर्वे बेस्ड रिसर्च प्रोजेक्ट्स में, यू कैन से. हमारी जर्नी, रिसर्च जर्नी शुरू होती है टॉपिक सिलेक्शन से, उससे उसके बाद फिर टॉपिक फिक्सेशन, फिर प्रॉब्लम स्टेटमेंट हम लोग बनाते हैं, और प्रॉब्लम स्टेटमेंट को ध्यान में रखते हुए हम लोग रिसर्च क्वेश्चन फ्रेम करते हैं, रिसर्च क्वेश्चन को ध्यान में रखते हुए रिसर्च ऑब्जेक्टिव और हाइपोथेसिस स्टेटमेंट फॉर्मुलेशन पार्ट होता है. उसके तुरंत बाद फिर हम लोग रिसर्च डिजाइन का सिलेक्शन करते हैं. उसके बाद फिर आपका रिसर्च डिजाइन ये बताएगा आपको, अभी जो चार मेथड्स में आपको बता रहा था कि आप एक्सपेरिमेंटेशन करने वाले हैं या आप सर्वे प्लान करने वाले हैं वगैरह. और अगर आप सर्वे प्लान कर रहे हैं तो ऑब्वियसली आपको सर्वे फॉर्म तैयार करना होता है, विच इज कंसिडर्ड एज डिजाइनिंग अ क्वेश्चनियर पार्ट, यू कैन से. उसके बाद फिर क्वेश्चनियर बनाने के बाद आपका पायलट टेस्टिंग, और पायलट टेस्टिंग के बाद जो डेटा आता है उसका वैलिडिटी टेस्टिंग, फिर रिलायबिलिटी टेस्टिंग, यू कैन से. और उसके बाद फिर सैम्पलिंग के इशूज आते हैं, आप जैसे देख सकते हो स्क्रीन पे. और सैम्पलिंग इज सपोज टू बी द लास्ट स्टेप इन योर होमवर्क, और आप घर में बैठ के जो रिसर्च करने की कोशिश करते हो उसमें सैम्पलिंग जो है ये लास्ट स्टेप होती है. उसके बाद फिर आप एक्चुअली डेटा कलेक्ट करने के लिए फील्ड में जाते हो, या फिर आप लेबोरेटरीज में डेटा कलेक्ट करते हो एक्सपेरिमेंटेशन करके, और उसके बाद फिर एनालिसिस और रिपोर्ट राइटिंग. ये एक छोटा सा फ्रेमवर्क है, ये एक दायरा है, और ये सिक्वेंशियल स्टेजेस है जो हम लोग रिसर्च करते वक्त जनरली फॉलो करते हैं. आज का मेरा जो सेशन है लगभग अभी 80 मिनट है हमारे पास, तो ये 80 मिनट में ये चार मुद्दों पे फोकस करने की कोशिश करूंगा. सबसे पहले एट आउटसेट इंट्रोडक्शन टू सैम्पलिंग, यू कैन से. एंड इन दिस पर्टिकुलर फर्स्ट सेक्शन विल हैव डिस्कशंस ऑन द की टर्म्स यूज इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ सैम्पलिंग. देन इन द सेकंड सेक्शन एलिमेंट्स इन सैम्पल डिजाइन. और आपको भी मालूम है कि हम लोग जब रिसर्च डॉक्यूमेंट तैयार करते हैं, कोई जैसे रिसर्च पेपर हो या थेसिस हो, उसमें आरएम का जो पार्ट होता है, आप अगर थेसिस तैयार कर रहे हो तो
आपका चैप्टर नंबर 3 थेसिस का जनरली रिसर्च मेथोडोलॉजी का होता है, और उसमें हम लोगों को सैंपल डिजाइन ये एक सब सेक्शन बना के प्रेजेंट करना होता है। तो व्हाट ऑल इश्यूज आर इन्वॉल्व व्हाइल राइटिंग अ सैंपल डिजाइन, वो डिस्कशंस करेंगे हम लोग सेकंड सेक्शन में। उसके बाद फिर सैंपल साइज डिटर्मिनेशन का पार्ट, और उसके बाद फिर सैम्पलिंग टेक्निक। पर मुझे नहीं लगता कि चौथे मुद्दे को हम लोग डील कर पाएंगे, पर तीन इश्यूज तो मैं सोच रहा हूँ कि कॉम्प्रिहेंसिवली कवर कर दो। सो लेट अस बिगिन आवर डिस्कशंस विद द फर्स्ट सेक्शन। इन दिस पर्टिकुलर सेक्शन विल जस्ट ट्राई टू अक्वेंट आवरसेल्व्स विद द की टर्म्स और कॉमनली यूज टर्मिनोलॉजीज इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ सैम्पलिंग। सो फर्स्ट टर्म इन लाइन, एज यू नो वेरी वेल, दिस इज कंसिडर्ड एज योर टारगेट पॉपुलेशन, और ये चीज आपके लिए नई नहीं है, आपको ये मालूम है आई बिलीव कि वॉट इज टारगेट पॉपुलेशन। टारगेट पॉपुलेशन यू नो वेरी वेल, दिस इज द एग्रीगेट टोटल ऑफ ऑल द सब्जेक्ट्स दैट यू हैव चोजन फॉर योर रिसर्च स्टडी। और एक आम आदमी की भाषा में अगर बात करें तो टारगेट पॉपुलेशन वो बताता है कि हम लोग किसका सर्वे करने वाले हैं। अगर आप सोशल साइंसेस कॉमर्स मैनेजमेंट के स्टूडेंट्स हैं, और आप जनरली इफ सपोज आप सर्वे बेस्ड प्रोजेक्ट प्लान कर रहे हो, तो जब आप इस क्वेश्चन को एड्रेस करने की कोशिश करते हो कि आप किसका सर्वे करने वाले हो, तो उसका जो जवाब आएगा वो हमारा टारगेट पॉपुलेशन होगा कि हम किनका सर्वे करने वाले हैं। आप स्टूडेंट्स का सर्वे करने वाले हैं, या फिर आप हाउसवाइफ्स का सर्वे करने वाले हैं, या फिर आप फार्मर्स का करने वाले हैं, या बैंक के एम्प्लॉयज का करने वाले हैं, इन सबको हम लोग टारगेट पॉपुलेशन कहते हैं। टारगेट पॉपुलेशन ये एक सम टोटल है आपके डिफाइंड सब्जेक्ट्स का। सब्जेक्ट्स है ना, किसका सर्वे करने वाले हैं। जैसे आप हाउसवाइफ्स, नागपुर में जो हाउसवाइफ्स है उनका अगर आप सर्वे करना चाहते हो, तो टोटल नंबर ऑफ हाउसवाइफ्स इन नागपुर सिटी विल बी कंसिडर्ड एज यूर टारगेट पॉपुलेशन। सो नथिंग न्यू अबाउट दिस। टारगेट पॉपुलेशन को ही यूनिवर्स भी कहा जाता है, और टारगेट पॉपुलेशन का उल्लेख हमारे रिसर्च के टाइटल में ही रिफ्लेक्ट हो जाता है। आप भी गौर करिएगा, थोड़े से रिसर्च के टाइटल में ही आपको रेफरेंसेस मिल जाते हैं कि आप किसका सर्वे करने वाले हैं। उसके बाद आती है सेकंड टर्म, और ये टर्म है आपकी सैंपल। देखिए, आप जैसे पिक्चुरली देख पा रहे हो, दो टर्मिनोलॉजीज है, एक पॉपुलेशन विच इज जनरली क्वाइट लार्ज इन नंबर, जो हजारों में, लाखों में, या फिर करोड़ में भी हो सकती है टारगेट पॉपुलेशन की संख्या। जब इनमें से ही एक छोटा लॉट हम एग्जामिनेशन पर्पस के लिए, जब आप एक छोटा सा लॉट एग्जामिनेशन पर्पस के लिए, ये वाला छोटा लॉट, और ये लॉट हमने ये बड़े वाले लॉट से ही लिया हुआ है, दिस इज अ सबसेट, यू कैन से दिस इज सबसेट और सब ग्रुप ऑफ दिस लार्जर टारगेट पॉपुलेशन, and you have picked up this particular representative lot from this larger population for examination purpose, so this particular smaller lot is considered as sample, so nothing new about it. So to put it precisely, sample is a subset or subgroup of a larger population that we have picked up for our investigation purpose, you can say. Ye terminologies hamare liye nayi nahi hai. आप अगर डे टू डे लाइफ एग्जाम्पल्स की बात करेंगे तो सैम्पलिंग आप खुद महसूस कर रहे हो, डे टू डे लाइफ में एक्सपीरियंस कर रहे हो। जस्ट टू साइट यू कपल ऑफ एग्जाम्पल्स, यहाँ पे जो महिलाएं जुड़ी हुई है, आप जब किचन में कोई सब्जी बनाती है तो वो परोसने से पहले आप वो कढ़ाई में जो सब्जी रखी हुई है पकी हुई, उसमें से एक चम्मच निकाल के आप टेस्ट करके देखते हो, ये जानने के लिए कि नमक मिर्च और बाकी मसाले ठीक मात्रा में उसमें पड़े हैं या नहीं है। यहाँ पे कढ़ाई में जो बड़ा लॉट है दैट इज कंसिडर्ड एज योर टारगेट पॉपुलेशन, और आपने एक चम्मच जो निकाला हुआ है टेस्टिंग पर्पस के लिए, उसको हम लोग कहते हैं सैंपल। यानी यहाँ पे हो क्या रहा है, बड़े लॉट के बारे में अनुमान लगाया जा रहा है छोटा लॉट को एग्जामिन करके, यानी सब्जी अच्छी हुई है या नहीं हुई है ये जानने के लिए हम लोग पूरी सब्जी नहीं खा रहे हैं, पूरी सब्जी अच्छी बनी है या नहीं बनी है ये इन्फरेंसेस निकालने के लिए हम छोटा सा लॉट एग्जामिन कर रहे हैं। और सोशल रिसर्च में जनरली हम लोग यही करते हैं कि टारगेट पॉपुलेशन बहुत बड़ा होता है संख्या के सेंस में, कि जो हजार, लाख या फिर करोड़ में होता है, उसमें से एक छोटा लाख 200, 400, 500, 1000 हम लोग निकालते हैं, और डेटा फिर उनसे कलेक्ट करते हैं, और फिर उसको एनालिसिस करके हम लोग इन्फरेंसेस निकालते हैं बड़े टारगेट पॉपुलेशन को लेके। So, और एक एग्जाम्पल की अगर बात करते हैं, तो जब हम लोगों को 50 किलो का गेहूं का एक सैक परचेस करना है, तो जब आप किराना दुकान में जाते हो तो उस वक्त
आप वो पर्टिकुलर सैक में से एक मुट्ठी निकाल के देखते हो और उसको एग्जामिन करते हो। आपके हाथ में जो छोटा सा लॉट है गेहूं का, उसको हम लोग कहते हैं सैंपल, जो शायद 50 ग्राम होगा। हम लोग 50 ग्राम को एग्जामिन करते हैं और इन्फरेंस निकालते हैं कि पूरी की पूरी 50 किलो की क्वांटिटी जो है उसकी क्वालिटी क्या है। यानी क्या, अगेन फिर से डेफिनेशन वही फिल्टर डाउन हो रही है कि वी हैव बीन एग्जामिनिंग अ स्मॉलर लॉट टू डिराइव इन्फरेंसेस अबाउट अ लार्जर लॉट। मीन सो सैंपल इज अ सबसेट और सब ग्रुप ऑफ लार्जर पॉपुलेशन यू कैन से। उसके बाद नेक्स्ट टर्म आती है जिसको हम लोग कहते हैं सैंपलिंग। बहुत सारे लोग सैंपल और सैंपलिंग ये दोनों टर्म्स को इंटरचेंजेबली या फिर सिनोनिमसली यूज करते हैं, पर दोनों टर्मिनोलॉजीज में थोड़ा सा फर्क है। सैंपल जैसे मैंने आपको बताया, सैंपल ये सबसेट है आपके बड़े लॉट का, और सैंपलिंग एक प्रोसीजर कहलाती है। इट इज अ सिस्टमैटिक प्रोसीजर ऑफ आइडेंटिफाइंग एंड पिकिंग अप द सैंपल्स फ्रॉम द अवेलेबल डिफाइंड टारगेट पॉपुलेशन। जस्ट फॉर द सेक ऑफ इलस्ट्रेशन, एज यू कैन सी ऑन योर स्क्रीन, ये जो है ये हमारा है डिफाइंड टारगेट पॉपुलेशन। ओके, इसमें से मैंने ये जो चार है इनको आइडेंटिफाई किया हुआ है और इनको मैं सर्वे फॉर्म देने वाला हूं। सो दिस प्रोसेस ऑफ आइडेंटिफाइंग एंड पिकिंग अप द सैंपल्स फ्रॉम द अवेलेबल लॉट, दिस प्रोसीजर इज कंसिडर्ड एज सैंपलिंग। यानी मीन कि बड़े लॉट में से छोटा लॉट जिसको सैंपल कहते हैं, वो आइडेंटिफाई करना और उनका सिलेक्शन करने की जो प्रक्रिया है उसको हम लोग सैंपलिंग कहते हैं। सो सैंपलिंग इंडिकेट्स अ प्रोसेस एंड सैंपल इंडिकेट्स अ स्मॉलर ग्रुप और लॉट यू कैन से। उसके बाद बात करते हैं हम लोग दो सिंबॉल्स की जो सैंपलिंग के कॉन्टेक्स्ट में जाते हैं। इसमें दो सिंबॉल्स हैं, जैसे आप देख सकते हो ऊपर यहाँ पे है आपका टारगेट पॉपुलेशन, और जो मैं बार बार बोल रहा हूँ कि ये बड़ी संख्या में होता है, और इसको डिनोट करने के लिए हम लोग कैपिटल एम ये सिंबल यूज करते हैं, और सैंपल साइज को डिनोट करने के लिए हम लोग स्मॉल एम ये लेटर यूज करते हैं। देखिए अभी हमने इनका डेटा कलेक्ट किया हुआ है, गेटिंग मी, और फिर हम लोग इनके डेटा का प्रोसेसिंग करते हैं। जैसे अभी एक एग्जाम्पल की बात करते हैं कि नागपुर में हाउसवाइफ्स को लेके कोई हम लोगों को एक छोटा सा सर्वे करना है कि इफ सपोज नागपुर में जो हाउसवाइफ्स है वो कॉस्मेटिक्स पे ऑन एन एवरेज एक महीने में कितना पैसा खर्च करती है, यानी में कॉस्मेटिक्स या फिर ब्यूटी केयर आप बोलिए, उनका महीने का खर्चा कितना होता है, ये हमको निकालना है। और हम लोग ये सर्वे नागपुर सिटी के दायरे में करने वाले हैं। नागपुर सिटी की पॉपुलेशन 2011 का जो सेंसस रिकॉर्ड है उसके हिसाब से 33.5 लाख है, 33.5 लाख के आसपास की पॉपुलेशन है, पर ये हमारी टारगेट पॉपुलेशन नहीं है। हमारी टारगेट पॉपुलेशन क्या है, तो इनमें से जो हाउसवाइफ्स है वो हमारी, ये तो सिर्फ पॉपुलेशन हो गया। हम लोगों को टारगेट पॉपुलेशन डिफाइन करना होता है, जिसको टीपी कहते हैं, टीपी या फिर यूनिवर्स जिसको हम लोग कहते हैं। ओके, इसमें से हम लोगों को फिल्टर करना होगा कि इसमें से हाउसवाइफ्स कितने। तो जहां तक मेरा एक अंदाजा है वो 7 लाख है, नागपुर में लगभग 7 लाख हाउसवाइफ्स है। तो ये 7 लाख को डिनोट करने के लिए हम लोग इसको कैपिटल एन यूज करेंगे कि एन इज इक्वल टू 7 लाख। ओके, इसमें से हम लोगों को एक छोटा लॉट निकालना है जिसको हम लोग सैंपल कह रहे हैं। ओके, हमने वो सैंपल साइज डिसाइड किया है। इफ सपोज हम लोग ये इस पर्टिकुलर स्टडी के लिए 500 महिलाओं को सर्वे फॉर्म एडमिनिस्टर करेंगे, तो हमारा स्मॉल एन हो जाएगा 500। आपने अभी इफ सपोज ये सर्वे एग्जीक्यूट कर लिया और 500 महिलाओं को आपने पूछ लिया है, जो भी आपके सर्वे फॉर्म में क्वेश्चंस है, और एक मेजर क्वेश्चन यही रहेगा कि आपका ऑन एन एवरेज महीने का, एक महीने का ब्यूटी केयर पे कितना खर्चा होता है। ओके, तो अभी ये 500 का जो डेटा हमारे पास आया है इसको एनालाइज करने के बाद हम लोग अगर मीन, जिसको एक बार से डिनोट करते हैं, मीन मोड मीडियन या फिर स्टैंडर्ड डेविएशन जो स्मॉल एस से डिनोट करते हैं सैंपल के लिए, या फिर हम लोग परसेंटेजेस में कुछ डेटा लेके आएंगे, ये जो फिगर्स है ये स्टैटिस्टिकल फिगर्स है, इसको हम लोग कहते हैं सैंपल स्टैटिस्टिक्स। यानी क्या, सैंपल के डेटा को प्रोसेस करने के बाद
मीन स्टैंडर्ड डेविएशन या परसेंटेज जो आते हैं उसको स्टैटिस्टिक्स कहा जाता है, सैंपल स्टैटिस्टिक्स। अभी यही चीज है, ये पूरी 7 लाख महिलाएं जो है, ये पूरी 7 लाख महिलाओं का अगर डेटा कलेक्ट करते हैं, जिसको हम लोग सेंसस सर्वे कहेंगे, ये सेंसस सर्वे करने के बाद भी तो मीन मोड मीडियन स्टैंडर्ड डेविएशन वेरिएंस आएगा, इसका जो मीन आएगा उसको हम लोग म्यू से डिनोट करते हैं। ये 7 लाख का अगर डेटा कलेक्ट करके हमने स्टैंडर्ड डेविएशन कंप्यूट किया तो उसको हम लोग सिग्मा से डिनोट करते हैं। और तीसरा एक फिगर है परसेंटेज, जैसे ये 500 का स्टैटिस्टिकल एनालिसिस होता है वैसे ही ये 7 लाख का भी एनालिसिस हो जाएगा, पर सैंपल के डेटा के जो आपके रिजल्ट्स आते हैं उनको हम लोग कहते हैं सैंपल स्टैटिस्टिक्स। और पॉपुलेशन का जो फिगर है यानी सेंसस सर्वे करने के बाद एनालिटिकल जो फिगर्स आते हैं उसको हम लोग कहते हैं पॉपुलेशन पैरामीटर। और स्टैटिस्टिक्स में तीन पैरामीटर्स माने जाते हैं, तीन पैरामीटर्स आपके स्क्रीन पे है, वो है आपका मीन, बाद में स्टैंडर्ड डेविएशन और परसेंटेज। ये तीन को पैरामीटर्स कहा जाता है, ये पॉपुलेशन को लेते हैं लेके हम पॉपुलेशन के पैरामीटर्स होते हैं और सैंपल का स्टैटिस्टिक्स होता है। और इसी इसलिए तो ये सब्जेक्ट को स्टैटिस्टिकल एनालिसिस कहा गया है ना, क्योंकि हम लोग जनरली सैंपल सर्वे करते हैं, सेंसस सर्वे नहीं। यानी मीन अभी स्टैटिस्टिक्स में मीन मोड मीडियन, मीन को हम लोग एक्स बार कहते हैं, एसडी को एस कहते हैं और परसेंटेज को परसेंटेज। और वही पॉपुलेशन पैरामीटर्स के सेंस में मीन को हम लोग म्यू कहते हैं, एसडी को सिग्मा कहते हैं और परसेंटेज को परसेंटेज। अभी आपको भी मालूम है कि हमारे पास हाइपोथेसिस टेस्टिंग की दो बास्केट्स होती हैं, एक होती है पैरामेट्रिक टेस्ट, पैरामेट्रिक, और दूसरी होती है नॉन पैरामेट्रिक। ये हाइपोथेसिस टेस्टिंग की दो बास्केट्स आप बोल सकते हो, पैरामेट्रिक टेस्ट और दूसरी होती है नॉन पैरामेट्रिक। ओके, अभी इसका कॉन्फ़िगरेशन कैसा बना है, पैरामेट्रिक टेस्ट यानी कौन सी, जहां पे पैरामीटर का यूज होगा। यानी मैं हाइपोथेसिस टेस्ट करते वक्त, अभी आपको मालूम है पैरामीटर कौन से, तीन है, मीन, स्टैंडर्ड डेविएशन, स्टैंडर्ड डेविएशन यानी वेरिएंस भी आप बोल सकते हो, स्टैंडर्ड डेविएशन का स्क्वायर कर दोगे तो आपको वेरिएंस मिल जाएगा, और परसेंटेज। ये अगर आप हाइपोथेसिस टेस्टिंग करते वक्त यूज कर रहे हो तो आप एक्चुअली पैरामेट्रिक टेस्ट कर रहे हो। और पैरामेट्रिक टेस्ट के एग्जाम्पल जो आपको मालूम है वो है टी टेस्ट, जेड टेस्ट, बाद में एनोवा, वन वे टू वे, मैनोवा, मल्टीपल एनोवा जिसको हम लोग कहते हैं, या फिर कोरिलेशन एनालिसिस, या फिर रिग्रेशन एनालिसिस। ये सब जो टेस्ट है ये पैरामेट्रिक टेस्ट कहलाती है, क्योंकि इसमें हम लोग मीन, स्टैंडर्ड डेविएशन और परसेंटेज का जनरली उपयोग करते हैं। अगर आप इन सब का पैरामीटर्स का उपयोग नहीं कर रहे और फिर भी हाइपोथेसिस टेस्टिंग कर रहे हो तो इसको हम लोग नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट कहते हैं। यहाँ पे जो डेटा यूज किया जाता है वो कैटेगोरिकल डेटा होता है, कैटेगोरिकल या फिर क्लासिफाइड डेटा, कैटेगोरिकल डेटा या फिर काउंटेड डेटा जिसको कहा जाता है, काउंटेड डेटा 1 2 3 4 5। यहां पे मीन मोड मीडियन स्टैंडर्ड डेविएशन का उपयोग नहीं होता। नॉन पैरामेट्रिक में जो एग्जांपल्स है टेस्ट के वो है काई स्क्वायर जो सबसे ज्यादा पॉपुलर है, काई स्क्वायर टेस्ट है या फिर साइन रैंक टेस्ट बिल कॉक्सन की, या फिर क्रुस्कल वैलीज, मैन विटनी यू टेस्ट, ये कुछ एग्जांपल्स है आपके नॉन पैरामेट्रिक के। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग, मैं सिर्फ आपको अभी कुछ टर्मिनोलॉजीज एक्सप्लेन कर रहा हूँ सैम्पलिंग से रिलेटेड, और मुझे लगा कि ये कॉन्फ़िगरेशन मैं आपको समझा दूं। बाद में नेक्स्ट टर्म है हमारी चर्चा की सैंपलिंग के कॉन्टेक्स्ट में, वो है सैंपल साइज। यानी एक छोटा सैंपल होता है और दूसरा होता है लार्ज सैंपल। 30 से ऊपर के सैंपल को, 30 या फिर 30 के ऊपर का, n ग्रेटर देन इज इक्वल टू 30 अगर है तो इसको हम लोग लार्ज सैंपल कहते हैं, और 30 से नीचे अगर आपका सैंपल साइज है तो हम लोग उसको स्मॉल सैंपल कहते हैं। ये कॉन्फिगरेशन जानना क्यों जरूरी है, तो ऑब्वियसली फिर से हाइपोथेसिस टेस्ट कौन सी लगानी है ये मुझे बार बार क्वेश्चन आता है, तो उसका बेस एक मैंने आपको बता दिया कि आपके पास पैरामीटर्स है या फिर कैटेगोरिकल डेटा है, तो उससे डिटरमाइन हो जाएगा कि पैरामेट्रिक करना है कि नॉन पैरामेट्रिक करना है।
दूसरा एक जो जरिया है जो डिसाइड करता है कि पैरामेट्रिक करना है कि नॉन पैरामेट्रिक या फिर कौन सी टेस्ट लगानी है, तो वो है सैंपल साइज। स्मॉल सैंपल के लिए इसेंशियली नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट ही करते हैं, और स्मॉल सैंपल के लिए टी टेस्ट डेडिकेटेड टेस्ट है, और लास्ट सैंपल के लिए आप जेड टेस्ट या फिर कोरिलेशन रिग्रेशन के जितने भी आपकी पैरामेट्रिक की टेस्ट है वो आप कर सकते हो। तो ये कॉन्टेक्स्ट भी मुझे लगता है जानना जरूरी है। अभी बात करते हैं हम लोग सैम्पलिंग करते क्यों है। तो ऑब्वियसली अभी जैसे मैं बता रहा था आपको कि हम लोगों को स्टैटिस्टिकल इन्फरेंसेस डिड्यूस करना होता है। अभी जो हम लोग एग्जाम्पल डिस्कस कर रहे थे महिलाओं का, 7 लाख महिलाएं जिसको हम लोग टारगेट पॉपुलेशन कह रहे हैं, और सैंपल है हमारा 500 महिलाओं का। फिर भी हमने डेटा सिर्फ इनका कलेक्ट किया है 500 का, और ये 500 डेटा को प्रोसेस करने के बाद यानी एनालाइज करने के बाद जो रिजल्ट्स आ रहे हैं उसको हम लोग एक्सट्रापोलेट कर देते हैं। एक्सट्रापोलेशन का मतलब है जनरलाइजेशन। 500 का मीन ये है तो फिर आपके 7 लाख का इतना है, ये जो प्रोसेस है दैट इज व्हाट इज कॉल्ड एज स्टैटिस्टिकल इन्फरेंस। अभी हम लोग जो एग्जाम्पल डिस्कस कर रहे थे कि नागपुर में हाउस वाइफ का ऑन एन एवरेज एक महीने में ब्यूटी केयर प्रोडक्ट्स पे कितना खर्चा होता है, अभी आपने 500 महिलाओं को ये क्वेश्चन पूछा और आपके पास अभी एक्स बार आ गया, और वो एक्स बार इफ सपोज 130 रुपए आया है हाइपोथेटिकली, है ये कॉन्क्रीट डेटा नहीं है मेरे पास, मैं जस्ट एग्जाम्पल करके बता रहा हूँ कि ये मीन आया है 130 रुपए, ये तो 500 का है ना। आपको कमेंट 7 लाख के बारे में करना है, तो आप रिपोर्टिंग क्या करते हैं कि 500 का मीन यानी सैंपल का मीन इतना है इसलिए 7 लाख का मीन भी इतना है, ये ऐसा नहीं है। एक्चुअली यही पे तो स्टैटिस्टिकल इन्फरेंस निकालना होता है ना। स्टैटिस्टिकल इन्फरेंस का मतलब क्या है, 500 का मीन अगर 130 है तो 7 लाख का कितना, ये निकालने की जो प्रोसेस है उसको हम लोग स्टैटिस्टिकल इन्फरेंस निकालना कहते हैं। और स्टैटिस्टिकल इन्फरेंस में दो चीजें आती है, एक होता है कॉन्फिडेंस इंटरवल एस्टिमेशन की प्रोसेस, और दूसरा है टेस्ट ऑफ सिग्निफिकेंस, जो हम लोगों को करना होता है और हम लोग कर भी रहे शायद। सो पार्ट अपार्ट, स्टैटिस्टिकल इन्फरेंस निकालने के लिए सैंपल और सैंपलिंग ये बेस प्रोवाइड करता है, और यही जरूरत है कि सैंपलिंग हम लोग क्यों करते हैं, क्योंकि ये 7 लोगों के पास फिजिकली जाना, उनको एक्सेस करना और उनको 7 लाख क्वेश्चनियर की कॉपीज निकाल के सर्कुलेट करना, ये इम्पॉसिबल तो नहीं है पर कम्बरसम जरूर है कि 7 लाख लोगों को ढूंढना, उनको क्वेश्चन एडमिनिस्टर करना, टाइम बहुत ज्यादा जाएगा, पैसा खर्च होगा, एनर्जी बहुत ज्यादा खर्च हो जाएगी, और शायद थोड़ा सा फटीक भी आ जाएगा, तो ये हम लोग जस्टिफाई नहीं कर सकते। इसीलिए तो फिर सैम्पलिंग करते हैं ना, कि आप एक छोटा सा लॉट निकाल लो, यानी क्या 50 किलो गेहूं का एक एक दाना एग्जामिन करेंगे क्या, अगर 50 किलो गेहूं लेना है तो हम लोग बोलेंगे यार इट डजंट मेक एनी सेंस। बस वही लॉजिक यहाँ पे लगता है कि 50 किलो का गेहूं का सैक एग्जामिन करना है ना, मुट्ठी भर चेक कर लो ना उसमें, हाँ थोड़ा बहुत टॉलरेंस तो रहता ही है कि थोड़ा बहुत नीचे में शायद थोड़े बहुत पत्थर पड़े होंगे, पर उतना टॉलरेंस तो हम लोग लेके चलते हैं, और वही चीज यहाँ पे लागू होती है, यानी एनालॉजी बिल्कुल सेम है। तो सैम्पलिंग करते क्यों है, तो स्टैटिस्टिकल इन्फरेंस निकालने के लिए हम लोग सैम्पलिंग करते हैं, और सैंपल और सैम्पलिंग के जो प्रिंसिपल्स है वो हम लोगों को बेस प्रोवाइड करते हैं इन्फरेंस निकालने का। ये जो मैं बता रहा था आपको, सैम्पलिंग प्रोवाइड्स अ फाउंडेशन टू इन्फरेंशियल स्टैटिस्टिक्स। इन्फरेंशियल स्टैटिस्टिक्स यानी क्या, हम लोग जो हाइपोथेसिस टेस्टिंग का जो प्रोसेस है जिसको टेस्ट ऑफ सिग्निफिकेंस कहा जाता है, और एस्टिमेशन ऑफ CI कॉन्फिडेंस इंटरवल, इसको हम लोग इन्फरेंशियल स्टैटिस्टिक्स कहते हैं, और इन्फरेंशियल स्टैटिस्टिक्स के लिए सैम्पलिंग ये बेस माना जाता है। मुट्ठी भर एग्जामिन करके बड़े लॉट के बारे में कमेंट करने की प्रोसेस को स्टैटिस्टिकल इन्फरेंस निकालना कहते हैं, और सैम्पलिंग इसका बेस कहलाता है। हम लोग नेक्स्ट सेक्शन में जा रहे हैं क्विकली, वो है सैंपल डिजाइन, और ये सैंपल डिजाइन के बारे में हम लोगों को लिखना होता है। और मैंने बहुत बार देखा है कि अभी भी बहुत सारे रिसर्च स्कॉलर्स को इसकी आइडिया नहीं कि उसमें लिखना क्या है, कहाँ से शुरू करना, कौन सा ऑर्डर फॉलो करना और कौन से हेड्स कवर करना। तो मैंने सोचा कि मैं आपको थोड़ा सा उस सेंस में भी बता दूं, एक टेक्निकल सेंस और दूसरा प्रेजेंटेशन सेंस। प्रेजेंटेशन का मतलब है कि आप अगर थेसिस लिख रहे हैं तो रिसर्च मेथोडोलॉजी के चैप्टर में आपको 3.3 या फिर 3.4 जो हेड होता है वो होता है सैंपल डिजाइन का, उसमें 6 से 7 इश्यूज आते हैं, वो आपको रिपोर्ट करना अपेक्षित होता है। तो वो इश्यूज क्या है 6 से 7 मैं अभी आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, और फिर जाएंगे इसके टेक्निकल सेंस में, यानी सैम्पलिंग डिजाइन से रिलेटेड जो इश्यूज है उसको थोड़ा सा एलेबरेट करने की कोशिश करूंगा।
वन लाइन डेफिनेशन अगर आप पूछेंगे कि व्हाट इज सैंपल डिजाइन, तो ये एक डेफिनेट प्लान है। जैसे मैं आपको बता रहा था कि टारगेट पॉपुलेशन में से आप सैंपल्स का चयन कैसे कर रहे हो, ये जो पूरी प्रोसेस है इसको सैंपल डिजाइन कहा जाता है। देखिए ये छह इश्यूज हम लोग एड्रेस करते हैं सैंपल डिजाइन लिखते वक्त, में कि आपका रिसर्च पेपर हो या फिर आपका रिसर्च थेसिस हो, उसमें हम लोग सैंपल डिजाइन जब लिखते हैं तो ये छह इश्यूज को एड्रेस करना अपेक्षित होता है और ये इस पर्टिकुलर ऑर्डर में लिखना अपेक्षित है। उसमें पहला इश्यू जो है वो है एरिया ऑफ सर्वे, ज्योग्राफिक एरिया कि आपने ये सर्वे कहाँ किया हुआ है उसके डिटेल्स। दूसरा टारगेट पॉपुलेशन के बारे में डिटेल्स। टारगेट पॉपुलेशन दो प्रकार की होती है, एक होती है फाइनाइट टारगेट पॉपुलेशन और दूसरी होती है इनफाइनाइट। तो टारगेट पॉपुलेशन का रिपोर्टिंग करते वक्त आपको ये बताना जरूरी है और रिपोर्ट करना जरूरी है कि आपने जो टारगेट पॉपुलेशन का सिलेक्शन किया हुआ है वो फाइनाइट है या इनफाइनाइट है, ये कमेंट आना जरूरी है। सबसे पहले अभी फर्क देख लेते हैं कि फाइनाइट और इनफाइनाइट यानी क्या। फाइनाइट का मतलब है कि आपके टारगेट पॉपुलेशन में जो सब्जेक्ट्स है वो कौन है, वो कितने हैं और वो कहाँ है, ये तीन चीजों का आंसर आपको लिखना अपेक्षित है इस पर्टिकुलर सेंस में टारगेट पॉपुलेशन में। फाइनाइट का मतलब है कि आपको अगर मालूम है कि आपके टारगेट पॉपुलेशन में कौन है, कितने हैं और वो कहाँ है, तो फिर हम उस टारगेट पॉपुलेशन को फाइनाइट टारगेट पॉपुलेशन कहेंगे। यानी में इनफाइनाइट का मतलब है कि आपके पास सिर्फ ये इंफॉर्मेशन है हु, और ये दो चीजें मिसिंग है, वो कितने हैं और वो कहाँ मिलेंगे, ये दो चीजों का आंसर आपके पास नहीं है तो उसको हम लोग इनफाइनाइट कहते हैं। यानी में तो आपको टारगेट पॉपुलेशन या फिर यूनिवर्स के बारे में लिखते वक्त ये कमेंट करना अपेक्षित है कि आप जो टारगेट पॉपुलेशन पे रिसर्च कर रहे हो वो फाइनाइट है या फिर इनफाइनाइट है। अगर वो फाइनाइट है तो काम थोड़ा और बढ़ जाता है, अगर आपका टारगेट पॉपुलेशन फाइनाइट है तो और आपको फर्दर रिपोर्टिंग करनी है। इनफाइनाइट है तो फिर आगे के डिटेल्स नहीं दिए तो भी चलेगा, फाइनाइट अगर है तो आपको उसकी संख्या रिपोर्ट करना अपेक्षित है कि कैपिटल एन कितना है। अभी शायद आपको समझ में आया होगा कि मैंने शुरू में ये सिंबल्स के बारे में क्यों बात की। आपका कैपिटल एन कितना है ये आपको बताना अपेक्षित है। दूसरा अवेलेबिलिटी ऑफ सैंपलिंग फ्रेम, अवेलेबिलिटी ऑफ सैंपलिंग फ्रेम इसके बारे में आपको रिपोर्ट करना अपेक्षित है। अभी सैंपलिंग फ्रेम यानी क्या वो भी मैं समझा देता हूँ दो मिनट में। सैंपलिंग फ्रेम का मतलब है जैसे अभी हम लोग बात कर रहे थे कि नागपुर में हाउसवाइफ्स का सर्वे, तो यहाँ पे हमारे पास तीन में से यानी हु हाउसवाइफ्स ये क्लियर है, हाउ मेनी 7 लाख, हाउ मेनी तो 7 लाख ये भी क्लियर है। तीसरी बात आती है वेयर आर दे, ये अगर आपको मालूम है तो फिर सैंपलिंग फ्रेम बनती है, अदरवाइज सैंपलिंग फ्रेम नहीं अवेलेबल है ऐसा बोलेंगे। अभी सैंपलिंग फ्रेम में कौन कौन है और वो कहाँ मिलेंगे, उसकी अगर एक लिस्ट आप बना पाते हो या फिर वो रेडीली अवेलेबल है, उस लिस्ट को हम लोग सैंपलिंग फ्रेम कहते हैं। ये सैंपलिंग फ्रेम एक तो पब्लिश्ड या फिर अनपब्लिश्ड फॉर्म में अवेलेबल होती है, पब्लिश्ड फॉर्म या फिर अनपब्लिश्ड फॉर्म। इसका मतलब क्या है, पब्लिश का मतलब है कि किसी पब्लिशर ने ये लिस्ट ऑलरेडी प्रकाशित की हुई है और आप उसको इन द फॉर्म ऑफ ए बुकलेट यूज कर रहे हो, वो पब्लिश फॉर्म में अवेलेबल है तो उसका पब्लिशर कौन है, उसका टाइटल क्या है, ईयर ऑफ पब्लिकेशन क्या है और बाकी बिब्लियोमेट्रिक डिटेल्स जो है वो आपको यहाँ पे देना अपेक्षित है। यानी में अगर वो अनपब्लिश्ड है तो क्या आप ये ऐसी कंपोजिट लिस्ट खुद रिसर्च स्कॉलर करके बना सकते हैं क्या, ये चेक करना जरूरी है। गॉट इट। सो इसके बारे में मैं एक स्लाइड के बाद और बात करने वाला हूँ सैंपलिंग फ्रेम के कुछ एग्जांपल्स की, ये पब्लिश फॉर्म यानी क्या एक दो एग्जांपल्स में देके समझा रहा हूँ। फॉर द टाइम बिंग मैं
आपका सैंपल डिजाइन में क्या क्या इश्यूज को एड्रेस करते हैं वो पहले डिस्कशन कंप्लीट करता हूँ। सैंपलिंग फ्रेम के बारे में चर्चा हुई है हमारी, उसके बाद है आपका सैंपल यूनिट, सैंपल साइज और मेथड्स ऑफ सैंपलिंग। ये तीनों इश्यूज अभी एक एक करके हम लोग डिस्कस करते हैं और हमारा मेजर अभी का रेस्ट ऑफ दी जो लेक्चर रहेगा वो फोकस मेरा यहाँ पे है। गॉट इट? अभी मैं फिलहाल एक 5 से 7 मिनट इसके ऊपर बात करूंगा और फिर हम लोग शिफ्ट हो जाएंगे यहाँ पे। ओके? और मुझे नहीं लग रहा है कि ये पार्ट कवर होगा क्योंकि सैम्पलिंग ये कॉम्प्रेहेंसिव सा टॉपिक है और मुझे तो कम से कम 3 घंटे लगते हैं इस टॉपिक को ठीक से डील करने के लिए। पर ये पहले 5 इश्यूज मैंने सोचा कि आज के लेक्चर में कवर करूं, तो वो बस जस्टिस करने की कोशिश कर रहा हूं। अभी हम लोग इसके ऊपर थोड़ी बात करते हैं, सैम्पलिंग फ्रेम को लेके और सैंपल यूनिट को लेके। देखिए ये 3 इश्यूज है जो अभी हम लोग डील कर रहे हैं, हु इज टू बी सर्वेड, हाउ मेनी टू बी सर्वेड यानी सैंपल साइज कैसे डिटरमाइन करते हैं, और सैंपलिंग प्रोसीजर जिसको कहते हैं कि आपके सैंपल्स का चयन कैसे करेंगे। बात करते हैं सैंपल यूनिट की, जो इश्यू नंबर 4 है आपका। एक मिनट में चेक कर लेता हूं सैंपलिंग फ्रेम के बारे में कुछ है क्या यहाँ पे। यस इट इज देयर। बात कर रहे हैं हम लोग सैंपल यूनिट की। सैंपल यूनिट कौन है आपका, उसके बारे में रिपोर्टिंग करना अपेक्षित है। कुछ किताबों में इसको सैंपल एलिमेंट भी कहा गया है, उसके ऊपर थोड़ा डिस्कशन करते हैं। देखिए सैंपल यूनिट एक कॉम्प्रेहेंसिव टर्म है। सैंपल यूनिट मे बी अ ज्योग्राफिक यूनिट, इट मे बी ए फिजिकली कंस्ट्रक्टेड यूनिट, इट मे बी अ सोशल एंटिटी और इट मे बी ए कॉमन इंडिविजुअल। अभी इसका एक एग्जाम्पल लेके मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। डिस्कशन चल रहे हमारे सैंपल यूनिट याने क्या और उसमें आपको लिखना क्या अपेक्षित है। सैंपल यूनिट एक एग्जाम्पल हम लोग डिस्कस कर रहे हैं कि हम लोग एक सर्वे प्लान कर रहे हैं वर्क लाइफ बैलेंस पे। किसका? तो स्कूल की फीमेल टीचर्स का, या स्कूल टीचर्स हम लोग कहेंगे, स्कूल टीचर्स का वर्क लाइफ बैलेंस निकाल रहे हैं। और ये स्कूल टीचर्स कौन है? तो ये CBSE स्कूल जो है नागपुर डिस्ट्रिक्ट में, CBSE स्कूल के टीचर्स के वर्क लाइफ बैलेंस हम लोगों को निकालना है। ओके? अभी हम लोग चर्चा कर रहे हैं ये पर्टिकुलर रिसर्च प्रोजेक्ट के लिए, हम लोग सैंपल यूनिट यानी क्या वो डिस्कशंस कर रहे हैं। ओके? अभी आप ये सर्वे कहाँ कर रहे हो, स्पेसिफिक सेंस में जिसको कहते हैं ज्योग्राफिक यूनिट। तो ये सर्वे हम लोग कहाँ कर रहे हैं? तो नागपुर डिस्ट्रिक्ट में। रेडी में वेयर? नागपुर डिस्ट्रिक्ट। नागपुर डिस्ट्रिक्ट में आपको मालूम है कि 14 तालुका प्लेसेस है। ये 14 तालुका प्लेसेस हमारा फर्स्ट लेवल ऑफ सैंपल यूनिट कहलाएगा। दूसरा ये है फिजिकली कंस्ट्रक्टेड यूनिट। हम लोगों को CBSE के स्कूल टीचर्स का सर्वे करना है। तो इसके लिए सर्वे कैसे प्लान करेंगे? तो ऑब्वियसली CBSE की कितनी स्कूल्स नागपुर डिस्ट्रिक्ट में है तालुका वाइज, उसकी लिस्ट बना लेंगे। में नागपुर डिस्ट्रिक्ट में तालुका वाइज, तालुका नंबर 1, 2, 3, 4 ऐसे 14 तालुका में CBSE की कितनी स्कूल्स है उसकी लिस्ट, तालुका नंबर 1 में कितनी, तालुका 2 में कितनी, तालुका 3 में कितनी, लाइक वाइज और तालुका 14 में कितनी। ये हो गई हमारी स्कूल की लिस्ट। और जहां तक मेरा नॉलेज है, परसों ही मैंने पढ़ा, ये फिगर 110 का है CBSE के स्कूल टीचर्स, स्कूल सभी ब्रांचेस मिला के नागपुर डिस्ट्रिक्ट में 110 है। में ये जो लिस्ट आपने बनाई हुई है, इसी को हम लोग कहते हैं सैंपलिंग फ्रेम। गॉट इट? अभी हम लोग बात कर रहे हैं सैंपल यूनिट यानी क्या। हमने पहले बोला कि हमारे ज्योग्राफिक यूनिट यानी 14 तालुका प्लेसेस, ये हमारे 14 सैंपल यूनिट्स हो गए। दूसरा कंस्ट्रक्टेड यूनिट यानी क्या, ये 110 की जो स्कूल बिल्डिंग्स है ये हमारे हो गई सेकंड लेवल ऑफ सैंपल यूनिट। और थर्ड लेवल जो बनेगी हमारी सैंपल यूनिट की वो होगी रेस्पोंडेंट्स। थोड़ा सा फर्क समझने की कोशिश करते हैं।
ये पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के लिए वर्क लाइफ बैलेंस ऑफ सीबीएसई स्कूल टीचर्स इन नागपुर डिस्ट्रिक्ट, ये प्रोजेक्ट के लिए हमारा फर्स्ट लेवल ऑफ सैंपल यूनिट 14 तालुका प्लेसेस, सेकंड लेवल ऑफ सैंपल यूनिट ये पूरी 110 स्कूल्स, और इसकी लिस्ट अगर आप प्रोवाइड कर रहे हैं अनिश्चर में तो वो हो गई हमारी सैंपलिंग फ्रेम। और थर्ड लेवल है रेस्पॉन्डेंट्स। रेस्पॉन्डेंट्स यानी क्या? ये स्कूल टीचर्स। रेस्पॉन्डेंट ये इवेंचुअल यूनिट होता है, इवेंचुअल लेयर होती है आपके सैंपल यूनिट की एकेडमी में। और ये जो चीजें हैं फर्स्ट लेवल सेकंड लेवल, ये जनरली नॉन लिविंग होती है और रेस्पॉन्डेंट्स आर लिविंग थिंग्स। रेस्पॉन्डेंट्स आर लिविंग थिंग्स यू कैन से, ये जिंदा लोग है। और हम लोगों को ये प्रोजेक्ट के लिए अगर डेटा कलेक्ट करना है तो हम इनका सर्वे करते हैं। पर ये मिलेंगे कहाँ पे? तो ये मिलेंगे सेकंड लेवल और फर्स्ट लेवल में। यानी में तो हम लोग बेसिकली सैंपल यूनिट में क्या एड्रेस कर रहे हैं कि हमारे रेस्पोंडेंट कौन है और वो कहाँ मिलेंगे दो लेवल्स पे, उसके बारे में जब रिपोर्टिंग करते हैं तो उसको हम लोग सैंपल यूनिट कहते हैं। आई होप इट इज क्लियर नाउ। देखिए ये पिक्चोरियल प्रेजेंटेशन है आपका, सैंपल यूनिट रेस्पॉन्डेंट सैंपलिंग फ्रेम सब चीजें इसमें आ गई है। ये देखिए हमारा ये टारगेट पॉपुलेशन है, उसके अंदर ये जो ग्रे कलर का बॉक्स दिख रहा है ये है हमारी सैंपलिंग फ्रेम, यानी ये हो गई 110 स्कूल्स। ओके, इसके अंदर ये जो ब्लू है ये हो गई हमारी स्कूल बिल्डिंग्स, ये है स्कूल्स। और इसके अंदर ये जो है ये है हमारे टीचर्स जिनका हमको सर्वे करना है, और इसको हम लोग कहते हैं फ्रेमवर्क ऑफ डिफाइनिंग अ सैंपल यूनिट। आई होप द पिक्चर इज प्रेटी क्लियर नाउ। सो हम लोग सैंपलिंग फ्रेम की बात कर रहे थे, इसी एग्जांपल में मैंने आपको बता दिया कि यहाँ पे देखो लिस्ट किसकी बन सकती है, 14 तालुका प्लेस की लिस्ट आसानी से बन जाती है और वो पब्लिश फॉर्म में अवेलेबल भी है कि 14 तालुके कौन से हैं नागपुर डिस्ट्रिक्ट के और हर तालुका प्लेस में कितने टाउन्स और विलेजेस है, ये लिस्ट आपको पब्लिश फॉर्म में मिल जाएगी। वो एक सैंपलिंग फ्रेम हो गई हमारी, पर वो यूज करके तो हम लोग सैंपलिंग कर नहीं रहे हैं, हम लोगों को स्कूल बिल्डिंग में जाना है, इसलिए उसको सैंपलिंग फ्रेम कंसिडर ना करते हुए हमने स्कूल की लिस्ट बनाई, नेम्स ऑफ स्कूल्स की लिस्ट बनाई, क्योंकि वो शायद अवेलेबल नहीं होगी। या पब्लिश फॉर्म में अगर अवेलेबल है तो यू विल स्टार्ट प्रोक्यूरिंग दैट पर्टिकुलर लिस्ट। इफ इट इज नॉट अवेलेबल इन पब्लिश फॉर्म यू विल स्टार्ट प्रिपेयरिंग एट योर ओन लेवल बाय यूजिंग सम लॉजिकल ऑर्डर, यू कैन से अल्फाबेटिकल ऑर्डर हो या फिर डिस्ट्रिक्ट वाइज टाउन वाइज या फिर साइज वाइज आप बोल सकते हो, या फिर एस्टेब्लिशमेंट वाइज की सबसे पुरानी कौन सी सबसे नई कौन सी, कोई तो भी एक कॉमन लॉजिक लेके आप ये लिस्ट बना सकते हो। और ये अगर आप यूज कर रहे हो आपके सैंपल्स को निकालने के लिए या सिलेक्शन करने के लिए तो उस प्रोसेस को हम लोग सैंपलिंग कहते हैं। तो सैंपलिंग इज बेसिकली अ लिस्ट ऑफ द एलिमेंट्स दैट यू हैव चोजन फॉर योर रिसर्च स्टडी। ये कुछ और एग्जाम्पल्स है। अभी हमारे यहाँ अभी पिछले हफ्ते में ही इलेक्शन हुए हैं, यू नो वेरी वेल, उसपे हम लोगों को अगर ओपिनियन पॉल करना है, एग्जिट पॉल जिसको कहते हैं हम लोग, तो उसके लिए वोटर्स लिस्ट विल बी कंसिडर्ड एज यूर सैम्पलिंग फ्रेम। आपको स्टूडेंट लेवल का कोई सर्वे प्लान करना है तो स्टूडेंट्स की एनरोलमेंट लिस्ट विल बी कंसिडर्ड एज अ सैम्पलिंग फ्रेम। कि सपोज अभी हमारा ये जो वर्कशॉप चल रहा है इसमें 36 पार्टिसिपेंट्स है, और 36 में से इफ सपोज डॉक्टर प्रीति मैडम को 3 लोगों को कोई अवार्ड देना है ऑन द बेसिस ऑफ देयर बेस्ट पार्टिसिपेशन इन दिस पर्टिकुलर वर्कशॉप, कि जो सबसे ज्यादा इंटरेक्टिव थे फैकल्टीज के साथ। ओके, और वो मैडम इफ सपोज कुछ अवार्ड देना चाहती, एक्चुअली दे रहे, मुझे मालूम नहीं है देने वाले है कि नहीं, बट इट इज जस्ट अ हाइपोथेटिकल एग्जांपल। अभी ये जो 36 की लिस्ट डॉक्टर प्रीति मैम के पास है, दिस इज कंसिडर्ड एज सैम्पलिंग फ्रेम। और ये 36 में से 3 निकालने हैं, और ये निकालेंगे कैसे, इसके लिए कुछ क्राइटेरिया सेट करेंगे, दिस प्रोसेस इज कंसिडर्ड एज सैम्पलिंग। गॉट इट? सो सैम्पलिंग फ्रेम इज नथिंग बट अ लिस्ट यू कैन से ऑफ ऑल द सब्जेक्ट दैट यू हैव चोजन फॉर योर रिसर्च स्टडी। बाद में एम्प्लॉइज का सर्वे आपको करना है, इफ सपोज नागपुर में जो कोऑपरेटिव बैंक्स है उनके जो एम्प्लॉयज है उनका कोई सर्वे करना है हम लोगों को, तो ऑब्वियसली हर बैंक अपने एम्प्लॉयज का पेरोल मेंटेन करती है, और नागपुर में इफ सपोज 50 कोऑपरेटिव बैंक्स है सभी ब्रांचेस मिला के, तो हर बैंक वाइज आपको पेरोल मिल जाएगा, बैंक नंबर 1, बैंक नंबर 2, बैंक नंबर 3, लाइक बैंक नंबर 50 का पेरोल।
इसको जब आप कंपोजिट फॉर्म में लेके आ जाएंगे तो इसको हम लोग कहेंगे सैम्पलिंग फ्रेम, और फिर ये सैम्पलिंग फ्रेम में से हम लोग सैंपल का चयन करेंगे, और ये सैंपल का चयन करने के लिए कोई तो भी सिस्टमेटिक प्रोसीजर फॉलो करेंगे, और इसी प्रोसीजर को हम लोग सैंपलिंग कहते हैं। बाद में नागपुर यूनिवर्सिटी से जो लोग पीएचडी कर रहे हैं उनको लेके आपको कुछ सर्वे करना है कि ऑन एन एवरेज उनको कितना टाइम लगता है सबमिशन करने के लिए, उनको क्या तकलीफें आती है वगैरह वगैरह, इसको ऐसा कोई सर्वे करना है आपको, तो नागपुर यूनिवर्सिटी पीएचडी स्कॉलर की रजिस्ट्रेशन लिस्ट मेंटेन करती है, तो वही हमारी सैम्पलिंग फ्रेम हो जाएगी इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के लिए। अभी जा रहे हैं हम लोग आज के कोर इश्यू में, सैंपल साइज डिटरमिनेशन, कि सैंपल साइज फिक्स कैसे करते हैं सर्वे बेस्ड प्रोजेक्ट के लिए, और कुछ एक्सपेरिमेंटेशन को लेके भी मैं एक दो लाइन बात करने की कोशिश करूंगा। देखिए ये एक ऐसा इशू है कि जहां पे बहुत सारे रिसर्च स्कॉलर्स को मैंने थोड़ा सा पॉप्लेक्स्ड या कंफ्यूज्ड देखा है, और बहुत सारे रिसर्च स्कॉलर्स क्लूलेस होते हैं इस पर्टिकुलर चीज को लेके कि सैंपल साइज कितना फिक्स करना चाहिए। और जब कभी भी आपका वाइवा होता है पीएचडी के सेंस में मैं बोल रहा हूँ कि तीन लेवल पे आपके वाइवा होते हैं पीएचडी के लिए, एक होता है सिनॉप्सिस का वाइवा, दूसरा प्री सबमिशन वाइवा, और तीसरा आपका फाइनल वाइवा, और ये तीनों वाइवा में एक क्वेश्चन अगर कुछ कॉमन है जो जनरली आता है वो है आपने सैंपल साइज कैसे फिक्स किया वो समझाइए, या फिर ट्राई टू जस्टिफाई योर सैंपल साइज। और यहाँ पे आके यानी इसको मैं कहता हूं कि एक ऐसा मोमेंट वाइवा का कि जो आपकी वाइवा को डायरेक्शन देने का काम करता है, अगर इसका आंसर आपने सेटिस्फैक्टरीली दे दिया आपके एग्जामिनर्स को तो आगे का वाइवा स्मूथली होते हुए मैंने देखा है। पर बहुत बार ये एक कॉमन ऑब्जर्वेशन है मेरा कि बहुत सारे रिसर्च स्कॉलर्स अपने सैंपल साइज को डिफेंड नहीं कर पाते या फिर जस्टिफाई नहीं कर पाते, एक रैशनल पुटअप नहीं कर पाते हैं कि उन्होंने जो सैंपल साइज लिया हुआ है वो फिगर आया कहाँ से। देखिए फिगर बता देते कि सर मैंने 400 लोगों का सर्वे किया, अगर ये क्वेश्चन आता है कि आपने 400 ही क्यों फिक्स किया है, उसके पीछे क्या लॉजिक है, तो बहुत सारे रिसर्च स्कॉलर्स के पास सेटिस्फैक्टरी आंसर्स नहीं होते हैं। तो ये आंसर आप कैसे जस्टिफाई कर सकते हो उसको लेके मैं कुछ चर्चा करने की कोशिश कर रहा हूँ, और आपको तरीके बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि आप सैंपल साइज फिक्स कैसे करते हैं। अभी बात करते हैं कि अभी रिसर्च स्कॉलर्स जो कर रहे हैं वो दो मेथड्स की बात करते हैं। मेरे कॉमन ऑब्जर्वेशंस मैं बता रहा हूँ, मैं वाइवा भी लेता हूँ पीएचडी का या फिर बाकी भी एज एक्सटर्नल वगैरह भी जाता हूँ मैं, तो पार्ट अपार्ट वाइवा लेते वक्त जब ये क्वेश्चन का जवाब आता है तो उसके कॉमन आंसर जो मुझे मिलते हैं वो दो होते हैं, वो दो पहले मैं समझा रहा हूँ। पहला आंसर आता है कि सर मुझे लगा कि 400 से हो जाएगा तो मैंने ले लिया, यानी मैं अभी इसके पीछे कोई रैशनल नहीं है, कोई जस्टिफिकेशन नहीं है, द रिसर्च स्कॉलर हैज फिक्स्ड द सैंपल साइज इन एन आर्बिट्री वे, यानी मैं अभी ये कोई साइंटिफिक मेथड नहीं है, आर्बिटरीली सैंपल साइज फिक्स करना ये कोई साइंटिफिक मेथड नहीं है और इसको ठीक से डिफेंड नहीं किया जा सकता है। और आप रिसर्च की बेसिक डेफिनेशन को अगर रेफर करते हैं तो बेसिक डेफिनेशन कहती है कि रिसर्च इज अ सिस्टमैटिक एंड वेल प्लान्ड एक्टिविटी, और ये दोनों टर्म्स सिस्टमैटिक, साइंटिफिक एंड वेल प्लान्ड, ये तीनों टर्म्स यहाँ पे मिसिंग लगती है। आपने अपने मन से किया है, ना ही आपने इसमें कोई साइंस इन्वॉल्व किया हुआ है, ना ही आपने सिस्टमैटिकली ये किया हुआ है, और ना ही ये वेल प्लान्ड था, तो ये तीनों चीजें यहाँ पे आपके आंसर्स में मिसिंग है, इसीलिए शायद आप इसको जस्टिफाई नहीं कर पा रहे हो। यानी कि मुझे लगा मैंने लिया ये कोई कन्विंसिंग मेथड नहीं कहलाती है। दूसरी एक मेथड जो रिसर्च स्कॉलर जनरली यूज करते हैं और बताते भी है वाइवा में कि ये सैंपल साइज कहाँ से आया है, तो बहुत बार आंसर ये आता है कि सर हमारे सुपरवाइजर ने हमको बताया है कि इतना सैंपल साइज ले लीजिए तो वो सफिशिएंट रहेगा। देखिए सुपरवाइजर हमारे फील्ड के सीनियर लोग हैं, उन्होंने हमारे क्षेत्र में अच्छा खासा समय बिताया हुआ है, और वो पीएचडी के सुपरवाइजर है यानी वो सीनियर है, और उन्होंने खुद ने पीएचडी किया हुआ है, और उन्होंने रिसर्च पेपर्स भी तैयार किए हैं, पब्लिश किए हुए हैं, और उनको एक अनुभव है, और वो शायद दूसरे किसी यूनिवर्सिटीज में भी पीएचडी का वाइवा लेने जाते होंगे एज एक्सटर्नल, आपके लिए शायद वो इंटरनल करके काम कर रहे हैं, तो उनके नॉलेज को कोई चैलेंज नहीं है।
बिल्कुल, ये मेथड अस्तित्व में है जिसको सुपरवाइजर जजमेंट मेथड कहा जाता है, क्योंकि सुपरवाइजर का एक डिस्क्रिशन होता है जो उनको अनुभव के बेसिस पे वो बता सकते हैं। वो हमारे फील्ड के सीनियर है इसलिए उन्होंने दुनिया ज्यादा देखी है हमसे, उनको मालूम है कि हमारी फील्ड में सैंपल साइजेस जनरली क्या लिए जाते हैं, प्रेफर किए जाते हैं, नो डाउट अबाउट दैट। तो वो अपना एक डिस्क्रिशन जजमेंट या फिर एक्सपीरियंस यूज करके आपको बता रहे हैं। पर वाइवा में जितना मैं बोला हूं अभी 5 मिनट सुपरवाइजर मेथड के लेके, आप इतना सब तो वाइवा में बोल नहीं पाओगे। और सिर्फ सुपरवाइजर ने बताया, ये भी एक साइंटिफिक मेथड नहीं कहलाती है। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि ये मेथड्स गलत है, मैं ये बोल रहा हूं कि ये दो मेथड्स को छोड़ के और मेथड्स भी अस्तित्व में है, और उसी के बारे में मैं थोड़ा सा आपको अवगत कराने की कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है, ये पूरी 176 पेजेस की किताब है जो सिर्फ एक इशू को एड्रेस करती है कि आप अपने रिसर्च स्टडी के लिए सैंपल साइज कैसे डिटरमाइन करते हैं। ये किताब मैंने पूरी पढ़ी हुई है, और जो दो मेथड आज यूज हो रही है, एक मुझे लगा मैंने लिया और दूसरी सुपरवाइजर्स जजमेंट मेथड, ये दोनों मेथड का उल्लेख ये किताब में नहीं दिखता है। और बाकी भी जो मैंने स्टडीज की हुई है उसमें भी मुझे ये दो मेथड्स नहीं इतनी ग्लेरिंगली सामने आई है कि सुपरवाइजर का जजमेंट हो या फिर आर्बिट्री मेथड जिसको मैं कह रहा हूँ, ये दोनों मेथड्स का साइंटिफिक कैलकुलेशंस में या साइंटिफिक सैंपल साइज डिटरमिनेशन में उल्लेख नहीं दिखता है। साइंटिफिक का मतलब है कि यहाँ पे आप एक रैशनल लॉजिक या फिर कोई साइंस इन्वॉल्व है आपका सैंपल साइज फिक्स करने के लिए, आप कोई फॉर्मूला यूज कर रहे हो या कोई सिस्टमेटिक प्रोसीजर फॉलो कर रहे हो या कोई सॉफ्टवेयर आप यूज कर रहे हो जिसको साइंटिफिक मेथड माना जाता है। आज अगर आप स्कोपस में पेपर पब्लिश करना चाहते हो तो आप अगर बोल रहे हो कि मुझे लगा 400 लिया मैंने, तो आपका पेपर शायद पब्लिश नहीं होगा। यानी वो चाहते हैं कि आप साइंटिफिक मेथड आपने कौन सी यूज की है वो आप मेंशन करें, और रादर आप साइंटिफिक मेथड्स यूज करें, उसके बाद ही आपका पेपर जो है वो अच्छी जगह क्वालिटी जर्नल में पब्लिश हो जाएगा। और इसीलिए मुझे लगता है कि इन इनपुट्स की जरूरत है, क्योंकि मैं कंसल्टेंट भी हूँ, रिसर्च कंसल्टेंट, और मुझे जो कंसल्टेंसी आती है उसमें मुझे मैक्सिमम क्वेरीज आती है कि सर मैंने एक स्कोपस के लिए पेपर सबमिट किया था और एडिटर या पीयर की तरफ से मुझे रिमार्क्स आए हैं कि ट्राई टू जस्टिफाई योर सैंपल साइज एंड ट्राई टू यूज साइंटिफिक वेज टू डिटरमाइन योर सैंपल साइज। सर इसका मतलब क्या है? सर मैंने 400 लिया था पर ये क्या बोल रहे हैं, मुझे नहीं समझ में आ रहा है। तो ये एक बहुत ही कॉमन सा इश्यू है जो रिसर्च स्कॉलर्स की तरफ से आते हुए दिखता है, तो मैंने सोचा कि क्यों ना आज के मेरे लेक्चर में इस इश्यू को ठीक से सिस्टमेटिकली एड्रेस कर दो। यहाँ से आगे मैं आपको 6 मेथड्स बताने की कोशिश कर रहा हूँ, मेथड्स और भी है, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि मैं जो बता रहा हूँ यही 6 मेथड्स है, और भी मेथड्स अस्तित्व में है। देखिए, हम लोगों को इसका एक्सपर्ट नहीं बनना है, हम लोगों को इसका अवेयरनेस लेना है कि हम लोग जो दो मेथड्स फॉलो कर रहे हैं वो छोड़ के और कौन सी मेथड्स अस्तित्व में है और कौन सी हम लोग इजीली फॉलो कर सकते हैं और जस्टिफाई कर सकते हैं अगले को, वो 6 मेथड्स आपके साथ शेयर करने की कोशिश करो यहां से आगे। थोड़ा पेपर्स और पेन्स रेडी रखेंगे, कुछ इंपॉर्टेंट चीजें शेयर करने की कोशिश कर रहा हूं। इसमें पहली मेथड है लिटरेचर रिव्यू मेथड, ये एक बेटर मेथड मानी जाती है। लिटरेचर रिव्यू यानी क्या है, जो आपको शायद बेहतरीन तरीके से मालूम है। लिटरेचर रिव्यू यानी हम लोग हमारे रिसर्च टॉपिक से मिलते जुलते जो प्रीवियस रिसर्च स्टडीज है उससे रिलेटेड लिटरेचर का सर्वे करते हैं, और हम लोग ये स्टडी करने की कोशिश करते हैं कि हमारे हमारे से हमसे टॉपिक मिलते जुलते टॉपिक पे हमसे पहले जिन्होंने रिसर्च किया हुआ है उन्होंने क्या मेथड्स अपनाई है और सैंपल साइजेस क्या फिक्स किए हुए हैं। और ये एक बेटर मेथड है जिसके थ्रू आप एक रैशनल तो दे सकते हो कि आपका सैंपल साइज कहाँ से आया। लिटरेचर रिव्यू हम लोग दो पर्पजेस के लिए कंडक्ट करते हैं। पहला ऑब्वियस पर्पज है अपने आप को एजुकेट करना, लिटरेचर रिव्यू के थ्रू इनसाइट्स लेना, एनलाइटनमेंट गेन करना, ये एक पहला उद्देश्य है लिटरेचर रिव्यू का। एक आपके टॉपिक के साथ फैमिलियरिटी गेन करना या फिर दूसरे लोगों से सीखना या फिर आइडियाज लेने का काम हम लोग लिटरेचर रिव्यू से करते हैं। लिटरेचर रिव्यू का दूसरा पर्पज होता है रिसर्च गैप्स को आइडेंटिफाई करना और वो गैप्स को
प्लग इन करके उस टॉपिक को एक स्टेप फर्दर लेके जाना। ये दो बेसिक पर्पजेस होते हैं लिटरेचर रिव्यू के। बात करते हैं पहले पर्पज की। पहले पर्पज में जैसे मैंने कीवर्ड्स यूज किए हैं, लिटरेचर रिव्यू करते क्यों है, तो अपने आप को एजुकेट करने के लिए, लोगों से आइडियाज लेने के लिए कि हमसे पहले, हमारे से पहले जिन्होंने रिसर्च किया हुआ है अपने टॉपिक में, अपने फील्ड में, हमारे टॉपिक से मिलता जुलता, उनसे सीखना, देखना उन्होंने कितने सैंपल साइजेस लिए हैं, कहाँ सर्वे किया है और सैंपलिंग का फ्रेमवर्क, सैंपल डिजाइन कैसे बनाया हुआ है। ये थोड़ा सा सिस्टमैटिक प्रोसीजर माना जाता है। और ये मेथड, अगर ये पहले दो मेथड्स यानी पहली जो मेथड है आर्बिट्री, उससे तो डेफिनेटली बेटर मेथड मैं इसको रेकन करूंगा। और सुपरवाइजर जजमेंट का तो अपना एक इंपॉर्टेंस है ही, नो डाउट अबाउट दैट एंड नो चैलेंज टू दैट पर्टिकुलर मेथड। तीसरी मेथड मेरी तरफ से ये लगता है कि मुझे पहली मेथड की मुझे लगा मैंने लिया उससे बेटर, मुझे लगता है कि एक लिटरेचर रिव्यू वाली मेथड बेटर काम करती है। लिटरेचर रिव्यू की मेथड जब आप फॉलो कर रहे हो तो यू आर सपोज टू प्रिपेयर अ चार्ट लाइक दिस। ये एक टेंटेटिव चार्ट है, इसमें और कॉलम्स आप ऐड कर सकते हो अकॉर्डिंग टू यूर ओन नीड्स, यू कैन से कि आपको और क्या इंफॉर्मेशन चाहिए, पर एक बेसिक ढांचा जो है वो मुझे ये लगता है कि आपने जो लिटरेचर रिव्यू किया हुआ है, और आपको भी मालूम है कि लिटरेचर रिव्यू के लिए हम लोग शोध गंगा से जनरली शुरुआत करते हैं। शोध गंगा ये थेसिस का रिपोजिटरी है, थेसिस और डिसर्टेशन का। और शोध गंगा में बेटर फैसिलिटी ये है कि आप यहाँ पे डिसिप्लिन वाइज, यानी अगर आप इकोनॉमिक्स के रिसर्च स्कॉलर हैं तो वहां पे आप सर्च विंडो में इकोनॉमिक्स डाल देंगे तो इकोनॉमिक्स में वो रिपोजिटरी में जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं वो आपके सामने इसकी लिस्ट आ जाएगी, हाइपरलिंक होती है, यहाँ पे क्लिक कर दो ये लिंक पे तो आपको वो पर्टिकुलर थीसिस को एक्सेस मिल जाएगा। चैप्टर नंबर 3 पे आप चले जाओ, क्योंकि शोध गंगा में फैसिलिटी ये है कि चैप्टर वाइज आपको अलग से पीडीएफ मिलती है, चैप्टर 1 का पीडीएफ अलग, चैप्टर 2 का अलग, चैप्टर 3 का अलग। यानी तो चैप्टर 3 जनरली आरएम का होता है, चैप्टर नंबर 3। यहाँ पे आप सैंपल डिजाइन जो है वहां पे चले जाइए, और यहाँ पे जो 3-4 पैराग्राफ लिखे होते हैं उसमें सिर्फ सैंपल साइज ये फिगर को आइडेंटिफाई कर दीजिए। यानी जैसे शोध गंगा है वैसे ही OATD नाम की एक साइट है जो थेसिस का रिपोजिटरी देती है। और आपको भी मालूम है ये थेसिस के अनेक्सचर में क्वेश्चनर्स भी मिल जाते हैं। OATD में भी जो थेसिस है वहां से मैं खुद डाउनलोड कर चुका हूँ, बहुत बार रेफर भी किया है मैंने, साइटेशन भी दिए इसके। शोध गंगा में भी आपको थेसिस के आखिरी में क्वेश्चनर भी मिल जाते हैं और इनके सैंपल साइजेस आपको मिल जाएंगे। मैं थोड़ा सा इसको क्लीन कर देता हूँ स्क्रीन को, ये मेथड कैसे ऑपरेट करना है वो जानने की कोशिश करें। अभी आप यहां पे कितने एलआर कर रहे हो, कितने एलआर, हाउ मेनी एलआरस। तो एक जनरल रिकमेंडेशन ये है कि आज की डेट में 100 से नीचे तो नहीं करना चाहिए। एक सिंपल से पेपर के लिए भी 100 एलआर आज हर कोई कर लेता है। आपको अगर स्कोपस में जाना है तो आपको 100 के आसपास एलआर मिल जाते हैं। थेसिस के सेंस में ये 150 के ऊपर ही जाना चाहिए आपने। तो जस्ट फॉर द सेक ऑफ एग्जाम्पल, अगर आप 25 एलआर कर रहे हो, यानी 25 रिसर्च पेपर या फिर थेसिस अच्छी क्वालिटी के ऑब्वियसली अगर आप ढूंढ रहे हो तो उसके सीरियल नंबर यहाँ पे आ जाएंगे 1 to 25 सपोज। उसके बाद सेकंड कॉलम में इंफॉर्मेशन जाएगी नेम ऑफ द रिसर्च स्कॉलर कि वो आर्टिकल के ऑथर कौन है। ओके, उसके बाद यूनिवर्सिटी, कौन सी यूनिवर्सिटी को वो बिलोंग करते हैं। रिसर्च आर्टिकल में ये मिल जाता है कभी, कभी कभी नहीं होता है। बाद में ईयर ऑफ पब्लिकेशन, ये भी थोड़ा सा ध्यान देंगे आप कि पिछले 5 साल के एलआर करने की कोशिश करिए। आइडियली तो ये 3 साल का ही करना चाहिए, पर 3 साल में बहुत ज्यादा पेपर्स मिलते नहीं है, इसलिए मैं 5 साल कह रहा हूँ। 25 अगर चाहिए तो 5 साल जाना होता है। तो आइडियली यहाँ से पता चलता है कि आपने कितने लेटेस्ट पेपर्स को रेफर किया हुआ है। बाद में टाइटल ऑफ द रिसर्च टॉपिक, उसके बाद टारगेट पॉपुलेशन, ये इंपॉर्टेंट है कि आप जिनका सर्वे कर रहे हैं उनका ही सर्वे इन्होंने किया है क्या, आप अगर हाउसवाइफ का कर रहे हो तो इन्होंने भी हाउसवाइफ का किया है क्या। और यहाँ पे आते हैं सैंपल साइजेस, तो यहाँ पे आप वो फीड करना शुरू कर दीजिए पेपर वाइज। जैसे इफ सपोज किसी ने 236 का लिया है, किसी ने 484 का सैंपल साइज लिया है, किसी ने इफ सपोज 781 का सैंपल लिया है, किसी ने इफ सपोज, ये रिसेंटली मैं काम कर रहा हूँ वही से ये फिगर पॉपअप हो रहे हैं मेरे माइंड में, ऐसे कुछ फिगर्स आपके पास आ जाएंगे। ओके, अभी ये चार्ट फिलअप होने के बाद आप इस कॉलम को रेफर करिए, ये वाला जो कॉलम है इसमें दो फिगर्स आपको आइडेंटिफाई करनी है, एक है मिनिमम फिगर और दूसरी है मैक्सिमम फिगर।
यानी क्या आपको यहाँ पे क्या मिल रही है, तो रेंज, दायरा, कि आपके टॉपिक से मिलते जुलते जो टॉपिक पे रिसर्च हुआ है उसका सैंपल साइज का मिनिमम फिगर क्या है और मैक्सिमम फिगर क्या है, और आपका सैंपल साइज आइडियली इसके नीचे नहीं होना चाहिए, में इसके ऊपर रहा कोई प्रॉब्लम नहीं, पर इससे नीचे तो नहीं होना चाहिए। दिस इज व्हाट इज कॉल्ड एज मिनिमम डिजायर्ड सैंपल साइज, मिनिमम डिजायर्ड सैंपल साइज, इसके नीचे तो आपका हो ही नहीं सकता और आप जस्टिफाई भी नहीं कर पाओगे फिर, में तो ये एक बेटर मेथड काम करती है। आप जैसे एलआर कर रहे हो और आप एलआर 3 लेवल पे कर सकते हो, एक है इंटरनेशनल लेवल, दूसरा है नेशनल लेवल और तीसरा है माइक्रो लेवल। ये तीनों में समझा देता हूँ। इंटरनेशनल यानी क्या, आपने पूरी दुनिया में जो अच्छी क्वालिटी के रिसर्च पेपर है उनके सैंपल साइजेस को रेफर कर लिया है और वो चार्ट में एंट्री आ गई है। बाद में है नेशनल लेवल, आप नागपुर में स्टडी कर रहे हो तो नागपुर आता है इंडिया में, तो नेशनल लेवल पे मेरे ख्याल से कुछ 570 यूनिवर्सिटीज है इंडिया में, 570-600 के आसपास कुछ यूनिवर्सिटीज है नागपुर में। और आप जो शोध गंगा कर रहे हो तो शोध गंगा में लगभग 300 यूनिवर्सिटीज कवर हो जाती है। इसका मतलब ये निकलता है कि इंडिया में 300 यूनिवर्सिटीज में क्या चल रहा है उसका अंदाजा आपने ले लिया है, ये वाला अंदाजा, में कि इंडिया में सैंपल साइज का रेंज क्या है। और तीसरा है माइक्रो माइक्रो लेवल, अगर आप RT-MNU में रिसर्च कर रहे हो यानी PhD यहाँ से कर रहे हो तो आपको ये भी देखना जरूरी है कि RT-MNU में, इफ सपोज इकोनॉमिक्स में आप PhD कर रहे हो तो इकोनॉमिक्स में सैंपल साइज का दायरा क्या है, ये रेंज भी आपको जानना जरूरी है। तो फिर आपके 3 चार्ट बन जाएंगे, ये जो चार्ट है ये 3 लेवल पे बन जाएंगे, इंटरनेशनल, नेशनल और माइक्रो। उससे आपको एक अंदाजा आ जाता है कि आपका सैंपल साइज आइडियली क्या होना चाहिए, गड़ी में उसका आप ये जो रेंज आई है इसका आप मीन भी निकाल सकते हो, आप इसका मोड निकाल सकते हो। मोड इज कंसिडर्ड एज द मोस्ट कॉमन सैंपल साइज, कि ये 25 में से इफ सपोज 10 लोगों ने 400 के सैंपल साइज पे ऑपरेट किया है तो आप बता सकते हो कि सबसे ज्यादा सैंपल साइज ये चलता है इसलिए वो लिया। अदरवाइज मीन भी आप निकाल सकते हो, या फिर जो मैक्सिमम सैंपल साइज है उस पर ऑपरेट कर लेते हो, ये 1191, तो आप बिल्कुल भी सेफ हो जाते हो कि सर जो मैक्सिमम है उसी पे हमने काम किया है। तो यहाँ पे आपके पास जवाब है कि ये सैंपल साइज आया कहाँ से। और ये जो मास्टर चार्ट आप बना रहे हो, इसको मैं मास्टर चार्ट रेकन करता हूँ, ये जो मास्टर चार्ट है आपका जब वाइवा रहेगा PhD का तो उस वक्त थैंक यू की जो स्लाइड आती है आखिरी की, उसके बाद बफर स्लाइड्स मेंटेन करिए, और बफर स्लाइड में आप ये स्लाइड्स डाल सकते हो, ये चार्ट्स डाल सकते हो। बफर का मतलब मैं समझा देता हूँ आपको, बफर का मतलब होता है कि आपके जो क्वेश्चंस आएंगे एग्जामिनर्स के थ्रू उसको डिफेंड करने के लिए जो सपोर्टिव इंफॉर्मेशन आपको लगती है वो इन्फॉर्मेशन हम लोग बफर चार्ट में मेंशन करते हैं। कि अगर सैंपल साइज पे बहुत ही ज्यादा बहस हो रही है और आपको एक्सप्लेनेशन मांगा जा रहा है कि डिटेल में समझाइए, उस वक्त आप सीधा जंप करेंगे ये पर्टिकुलर स्लाइड पे और यहाँ से आप समझा देंगे कि मैंने ऐसा कुछ काम किया है 3 लेवल पे, ये 3 चार्ट है और इसका मीन इतना आया है इसलिए मैंने वो पर्टिकुलर क्राइटेरिया यूज किया हुआ है। सो वन ऑफ द बेटर मेथड्स यू कैन से। दूसरा मेथड है आपका रेडी रेकनर चार्ट, सैंपल साइज और पॉपुलेशन साइज के कुछ रेडी रेकनर चार्ट्स आते हैं। इसमें दो फिगर्स आते हैं चार्ट में, एक होता है कैपिटल एन और दूसरा होता है स्मॉल एन, और इसके लिए आपका सैंपल, आपका पॉपुलेशन का साइज फाइनाइट होना जरूरी है। आपका पॉपुलेशन अगर फाइनाइट है तो आप फिर ये मेथड यूज कर सकते हो रेडी रेकनर चार्ट। ये रेडी रेकनर टेबल्स है जिसमें आपका एक तरफ पॉपुलेशन का साइज, अलग अलग पॉपुलेशन साइजेस के लिए अलग अलग सैंपल साइज का रिकमेंडेशन होता है। यही में मैं 3 चार्ट्स अभी आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, आपको लगता है तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, या फिर मैं आपको ऑथर के नाम भी बता रहा हूँ, वो चार्ट किसने बनाए हुए हैं वो गूगल पे आसानी से अवेलेबल भी है, वहां से भी आप डाउनलोड कर सकते हो। 3 चार्ट्स मैं अभी आपके साथ शेयर कर रहा हूँ आने वाली 3 स्क्रीन्स पे। ये बार्टलेट का टेबल है, पॉपुलर है ये भी, इसमें थोड़ा सा समझने की कोशिश करिए। जैसे मैं आपको बता रहा था ये पॉपुलेशन साइज कैपिटल एन और ये है सैंपल साइजेस, पर इसमें आप देखेंगे 2-3 और चीजें हैं, एक होता है कॉन्फिडेंस लेवल और दूसरा होता है मार्जिन ऑफ एरर। ओके, कॉन्फिडेंस लेवल और एरर, ये मैं समझा देता हूँ, ये आपको फिक्स करनी होती है। कॉन्फिडेंस लेवल जनरली 95% ली जाती है या फिर 99%, आप ये चार्ट में देख भी सकते हो बांट लेके,
95% और 99%, ठीक है। और एरर जो है ये जनरली 1 से 1 to 10% के बीच में कहीं सेट करते हैं, 1 to 10%, ओके। पर आइडियली सोशल साइंसेस के लिए एरर जो है ये 3 से 5% के बीच में होनी चाहिए, 3 to 5%। और आप देखेंगे यहाँ पे एरर 3.5, यानी ये हमारे काम का, एक तो 2.5 पे भी आप काम से कर सकते हैं, पर 3.5 आइडियल मुझे लगता है ये होनी चाहिए सोशल साइंसेस में। कॉन्फिडेंस लेवल 95% चल जाती है, दूसरी के 99% पर सोशल साइंसेस में हम लोग इस पे काम नहीं करते, ये मोस्ट एक्सेप्टेड है। अभी आप पॉपुलेशन का साइज देख लेंगे कि कितना है। इफ सपोज आपको मालूम है कि आपका पॉपुलेशन का साइज 1 लाख है और आप 3.5%, यानी ये वाला कॉलम 3.5% पे काम कर रहे हो, तो आपका सैंपल साइज 778 होना चाहिए। ये जो सैंपल साइजेस दिए हैं ये मिनिमम डिजायर्ड होते हैं, ये मिनिमम है, इसके ऊपर कुछ भी है। जैसे ये 778 आया, ये आपका सैंपल साइज हो सकता है या फिर इसके ऊपर कुछ भी, तो फिर आपका सैंपल साइज जस्टिफाई हो जाना है। दूसरा एक चार्ट में शेयर कर रहा हूं आपके साथ, ये बड़ा पॉपुलर है, आप गूगल से डाउनलोड कर सकते हैं इसको। उसके बाद यह है ग्लेन का 1992 का, यहाँ पे भी फंडा वही है, आपका एरर दिया हुआ है यहाँ पे 5% 5% 10%, ये दो ही लेवल्स दिए हैं यहाँ पे। और आपका पॉपुलेशन का साइज आप देख सकते हो यहाँ पे दिया हुआ है 1 लाख, और 1 लाख के ऊपर के लिए सैंपल साइज कम से कम 400 होना चाहिए, ऐसा दिया है यहाँ पे, 1 लाख के ऊपर कम से कम 400। तो आप इसका रेफरेंस देके अपने आप को डिफेंड कर सकते हो कि आपका सैंपल साइज 400 से कहाँ से आया है, तो ग्लेन के टेबल से आया है। कि ग्लेन ने बोला है कि 1 लाख के ऊपर कुछ भी पॉपुलेशन हो तो कम से कम 400 ना, 400 के ऊपर कुछ भी ले सकते हैं आप। उसके बाद ये है एक क्रिश्चियन मॉर्गन टेबल, इसको कहते हैं, बहुत पॉपुलर है ये भी गूगल पे आपको मिल जाएगा। ये भी बहुत सारे लोग पेपर में इसका उल्लेख करते हैं कि सैंपल साइज जस्टिफाई करने के लिए। ये मैंने बहुत सारे स्कोपस के पेपर में देखा है कि सर मॉर्गन टेबल यूज किया करके, और वो एक्सेप्ट भी कर लेते हैं, एडिटर को मैंने देखा है ये मॉर्गन का रेफरेंस दिया था, वो एक्सेप्ट भी कर लेते। इनके हिसाब से आप देखेंगे कि ये लगभग 10 लाख का पॉपुलेशन साइज दिख रहा है, 10 लाख के लिए 384 का इन्होंने मिनिमम रिकमेंड किया हुआ है, ओके। ये मेरी तरफ से नहीं है, ये मॉर्गन साहब ने ये रिकमेंड किया हुआ है। तो दूसरा मेथड हो गया हमारा, वी आर डाउन टू मेथड नंबर 3 नाउ, वो है सैंपल साइज कैलकुलेटर, जिसको सॉफ्टवेयर कहा जाता है। सॉफ्टवेयर का उपयोग करके आप सैंपल साइज फिक्स कर सकते हो। एक 3 सॉफ्टवेयर मैं आपको शेयर कर रहा हूँ, मेथड बता रहा हूँ पहले कि ये यूज कैसे करते हैं सॉफ्टवेयर। तो आप गूगल की सर्च विंडो में सैंपल साइज कैलकुलेटर ये ऐसा सिंपली टाइप कर देंगे, आपको अगर लगता है तो आप ये सिंपल कमांड देंगे, और उसके बाद फिर आप सीधा यहाँ पे आ जाइए, सर्वे मंकी आपको दिख रहा है, या फिर आपको सेफर साइड लग रहा होगा तो सैंपल साइज कैलकुलेटर ऑफ सर्वे मंकी यहाँ पे टाइप कर दीजिए, तो डायरेक्ट पहली लिंक यही आ जाएगी। और ये सॉफ्टवेयर जनरली चलता है, बहुत सारे लोग इसका रेफरेंस भी देते हैं। तो ये यूज कैसे करना है वो बता रहा हूं मैं आपको। पहले मैंने आपको बता दिया कि सॉफ्टवेयर इतने सारे आएंगे, आप देख सकते हो यहाँ पे करोड़ों में है ये सॉफ्टवेयर। अभी बात ये होती है कि ये करोड़ में से हमको कौन से यूज करने हैं, कौन से बेटर क्वालिटी के, या फिर एक्सेप्ट हो जाएंगे स्कोपस में। अगर आपको कोई जस्टिफिकेशन देना है कि आपने कौन सा सॉफ्टवेयर यूज किया तो वो लोग क्या एक्सेप्ट कर लेंगे, तो 3 सॉफ्टवेयर मैं आपको, 4 बता रहा हूँ, मैकोर भी बता रहा हूँ, मैं 4 बता रहा हूँ आपको, तो 4 में से कोई भी आप यूज कर सकते हो। इसका मतलब ये नहीं है ये 4 ही है और मैं रिकमेंड कर रहा हूँ, यानी ये बेस्ट है, ऐसा नहीं है। पर एक जो एक्सेप्टेंस मिल जाता है और सबको मालूम जो है सुन के, उनका मैं बता रहा हूँ आपको। स्टेप नंबर 1 मैंने आपको समझा दिया कि कैसे ढूंढना है सैंपल साइज कैलकुलेटर गूगल के सर्च विंडो में। सर्वे मंकी में हम लोग आया है, सर्वे मंकी के होम पेज पे आप यहाँ पे पहुंच जाओगे, वो लिंक पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए आपको ये पॉपुलेशन का साइज पूछ रहा है, ओके, जिसको हम लोग कैपिटल एन कह रहे हैं। ये फिगर आप यहाँ पे डाल देंगे ये विंडो में, बाद में कॉन्फिडेंस लेवल 95%, ये बाय डिफॉल्ट सेटिंग है। आपको अगर 99 करना है तो यहां से कर सकते हैं आप, यहाँ पे अगर क्लिक कर दोगे तो ये 99 का ऑप्शन आता है। उसके बाद मार्जिन ऑफ एरर, जैसे मैंने आपको बताया कि ये 3 से 5% के बीच में आइडियली होनी चाहिए, तो आप ये फिगर यहाँ पे डाल देंगे, सपोज 3% है तो 3, ओके। और ये तीनों इंफॉर्मेशन यहाँ पे फीड करने के बाद आप ये बटन पे क्लिक करेंगे कैलकुलेट, तो आपका सैंपल साइज यहाँ पे आ जाएगा, अपने आप रिफ्लेक्ट हो जाएगा, ओके। आप थोड़ा सा करके भी देखेंगे, अभी आधा घंटा ब्रेक लेने वाले हैं हम लोग,
तो उसमें आप जस्ट करके देख लीजिएगा। ये देखिए, ये मैंने करके देखा है उसका स्क्रीनशॉट। यहाँ पे मैंने डाला है 1 लाख का टारगेट पॉपुलेशन, कॉन्फिडेंस लेवल 95 का और एरर 3%। और यहाँ पे मैंने जब क्लिक किया तो सैंपल साइज आया है 1056। और ये जो सैंपल साइज आता है ये मिनिमम डिजायर्ड होता है, इससे नीचे नहीं होना चाहिए। और कुछ फिगर्स मैंने चेंज करके देखे थे, आप देख सकते हो 5295%, 3% कैलकुलेट, तो ये फिगर आ रहा है 886। सो दिस वे यू कैन प्ले विद दिस पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर, इट्स वेरी यूजर फ्रेंडली। और ये फिगर्स कैसे आते हैं, ये फिगर कहाँ से आया, इसका एक्सप्लेनेशन ठीक नीचे इसके अगर आप स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पे इसका एक्सप्लेनेशन दिया है कि ये 886 कौन से फॉर्मूला से कैलकुलेट किया गया है वगैरह वगैरह। ये मुझे आते भी है तरीके, पर जस्ट बिकॉज ऑफ डर्थ ऑफ टाइम मैं वो फॉर्मूले समझा नहीं पा रहा हूँ। पर मुझे ना कम से कम 1-4 घंटे अगर मिल जाते सैंपल साइज डिटर्मिनेशन को लेकर तो बड़ा मजा आता है ये सब एक्सप्लेन करने में। पर अभी तो मुझे 1.5 घंटा दिया गया है, तो उसमें मैं जस्ट कोशिश कर रहा हूँ कि आपको अवगत तो करा दूं एटलीस्ट कि ऐसा कुछ है। यहां से नीचे अगर आप थोड़ा सा स्क्रोल करेंगे सर्वे मंकी की साइट पे, तो आपको यहाँ पे पूरी प्रोसीजर मिल जाएगी कि ये फिगर कैसे आया है। उसके बाद नेक्स्ट सॉफ्टवेयर है हमारा सर्वे सिस्टम जिसको कहते हैं, ये भी अच्छा सॉफ्टवेयर है। इसमें फिगर्स थोड़े अलग होते हैं, इसके लिए आपको इंटरवल लगता है, कॉन्फिडेंस इंटरवल। इसलिए बहुत सारे लोग, ये टेक्निकल नॉलेज होना जरूरी है, वो जो है थोड़ा सर्वे मंकी का थोड़ा सिंपल सा है। ये आपको कॉन्फिडेंस इंटरवल सेट करना होता है, इसके भी फॉर्मूले वगैरह है। यहाँ पे कैलकुलेट की बटन आप हिट कर देंगे तो यहाँ पे आपका सैंपल साइज आ जाता है। ये भी बहुत सारे लोगों को मैंने यूज करते हुए देखा है। मैं एज ए एक्सटर्नल गया था एक जगह, नागपुर की बात है, एक बड़ी संस्था है, और वहां पे मैं MBA के स्टूडेंट्स का वायवा ले रहा था प्रोजेक्ट रिपोर्ट का। और उसमें एक बंदा आया जिसका मैं वायवा ले रहा था, और उसने मैं जस्ट पहले उसने थीसिस मेरे हाथ पे दे दिया, मैंने वो रिपोर्ट जस्ट देख रहा था, तो सैंपल साइज उसने कुछ 384 का लिया था। तो मैं बड़ा आश्चर्यचकित हो गया, क्योंकि इससे पहले जितने भी स्टूडेंट लेवल के वायवा लिए हैं वो कोई 100 लेता है, कोई 125 लेता है, ऐसे कुछ राउंड ऑफ किए हुए फिगर रहते हैं। और ये एक बंदा दिखा मुझे कि ये 384, और मुझे मालूम है इसका सिग्निफिकेंस क्या। अभी तो एक रेडी रेकनर चार्ट में ये फिगर हमने देखा था, मुझे लगा ये अभी, मैंने उसको पूछा कि यार ये सैंपल साइज कहाँ से आया, मुझे लगा वो मॉर्गन बताएगा। मॉर्गन अभी स्टूडेंट लेवल को मालूम होना भी बहुत बड़ी बात हो जाती है, पर उसने मुझे बताया, यू विल बी शॉक टू नो दैट इवन PhD के रिसर्च स्कॉलर को जो चीज मालूम नहीं है वो MBA के स्टूडेंट्स को आज पता है। उसने मुझे आंसर दिया कि सर सर्विस सिस्टम से मैंने कैलकुलेट किया। आई वाज सो अगास्ट बॉस, मैंने उसको कहा यार तेरा भाईवा बस एक ही क्वेश्चन में खत्म हो जाएगा, बस एक क्वेश्चन का जवाब दे दे इसके आगे। ठीक, मैंने उसको बोला यार तेरे जेब में अभी स्मार्टफोन है क्या? हाँ सर बोले है। बोला यार निकाल तू। सर बोले वो स्विच ऑफ करने के लिए बोला गया है कॉलेज से। मैं बोला मैं एक्सटर्नल हूं ना, मैं बता रहा हूँ तेरे को, स्विच ऑन कर मेरे सामने। और ये 384 का फिगर कहाँ से आया, ये फिगर्स मुझे डाल के बता। ओके, वो सॉफ्टवेयर में खोल और मेरे सामने वो फिगर्स तू डाल, और 384 मुझे यहाँ पे चाहिए, ये अगर आता है तो तेरा वाइवा खत्म और तेरे को मैं पूरे मार्क्स दे दूंगा। और सही में वो बंदे ने करके दिखाया। आई वॉज सो हैप्पी, और इसलिए तो मैं उसका एग्जाम्पल दे रहा हूँ। बहुत कम बार ऐसा होता है कि स्टूडेंट लेवल पे ऐसे शॉकर्स आ जाते हैं। दिस अनदर पॉपुलर सॉफ्टवेयर यू कैन से। ये एक और पॉपुलर सॉफ्टवेयर है जो इंटरनेशनल रिसर्च कम्युनिटी में बहुत पॉपुलर, स्मार्ट सर्वे। इसका भी मैं आपको होम स्क्रीन दिखा देता हूँ। ये होम स्क्रीन है, बिल्कुल सर्वे मंकी जैसा ही दिखता है, वही है आप देखेंगे, जैसे पॉपुलेशन का साइज, कॉन्फिडेंस लेवल, एरर, बिल्कुल सर्वे मंकी जैसे ही काम करता है। और आंसर भी सेम आएगा, आप देखेंगे यहाँ पे सेम फिगर्स डाले थे मैंने सर्वे मंकी में, और सेम आंसर आया था ये हिट करने के बाद। तो यहाँ पे आप सर सॉफ्टवेयर कौन सा यूज कर रहे हो, आप कोई भी यूज करो, पर वो रिलायबल होना चाहिए ऑब्वियसली, और आपका आंसर सेम आ जाता है। दिस इज व्हाट आई मीन टू से, ऐसा नहीं होगा कि सेम फिगर डालने के बाद हर कोई सॉफ्टवेयर आपको अलग अलग कुछ निकाल के देगा। उसके बाद मैकोर का एक सॉफ्टवेयर है, ये भी बड़ा पॉपुलर है, और इसको आप डाउनलोड कर सकते हो। ये सॉफ्टवेयर ही है, बाकायदा सॉफ्टवेयर है, वो तो ऑनलाइन प्रोसेसर थे, ये सॉफ्टवेयर है बाकायदा। यहाँ पे ठीक इसके नीचे यहाँ पे लिखा गया है कि डाउनलोड फ्रीली करके, ये मैंने किया हुआ है, मेरे पास है कि है डाउनलोड फ्रीली। तो यहाँ पे अगर आप हिट करोगे तो ये सॉफ्टवेयर डाउनलोड हो जाएगा, और फिर आपको ये फिगर्स पुट अप करके आप सैंपल साइज कंप्यूट कर सकते हो यहाँ।
ये देखिए फ्री डाउनलोड यहाँ पे लिख के आ रहा है, बट ये मैंने जो डाउनलोड किया हुआ है उसका होम स्क्रीन है। ये कुछ फिगर्स आपको डालने होते हैं, ये सॉफ्टवेयर का होम स्क्रीन है, जब आप उसको डाउनलोड करके ओपन करोगे तो यहाँ पे आप पहुंचोगे, यहाँ पे आपको फिगर्स डालने होते हैं। उसके बाद चौथी मेथड है, मैं छह मेथड्स बता रहा हूँ आपको। चौथी मेथड है आपके नंबर ऑफ आइटम्स इन द स्केल। अगर आप लिकर्ट स्केल वगैरह यूज कर रहे हो, जिसको आप रेटिंग स्केल कहते हो, रेटिंग स्केल अगर आप क्वेश्चनेयर में यूज कर रहे हो, तो रेटिंग स्केल में आपने कितने आइटम्स लिए हुए हैं वो यूज करके आप सैंपल साइज डिटरमाइन कर सकते हो। आपने आपको सुन के शायद मालूम होगा लिकर्ट स्केल होती है, जो सर्वे फॉर्म का एक बहुत ही इंडिस्पेंसेबल सा पार्ट है सोशल साइंस रिसर्च में। और लिकर्ट स्केल में हम लोग स्ट्रांगली डिसएग्री, न्यूट्रल, एग्री, स्ट्रांगली एग्री, ऐसे कुछ पॉइंट्स बना के, 5 पॉइंट जिसको कहते हैं हम लोग, ऐसे प्रकार की स्केल यूज करते हैं। और यहाँ पे होते हैं आपके स्टेटमेंट्स, तो आपने ये कितने स्टेटमेंट्स यूज किए हुए हैं उसको आप मल्टीप्लाइड बाय 10 कर देंगे तो आपको आपका सैंपल साइज मिल जाएगा। इसको कहते हैं ननेली प्रिंसिपल। ओके, ननेली प्रिंसिपल का एक लाइव एग्जाम्पल मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये आपकी स्केल है, आप जैसे देख सकते हो ये आपकी लिकर्ट स्केल आपने बनाई है 5 पॉइंट की सेटिस्फेक्शन को लेके, और इसमें आपने 17 चीजों को लेके सेटिस्फेक्शन मेजर किया हुआ है। तो ये पर्टिकुलर सिर्फ आपके सर्वे फॉर्म में अगर इतना ही है, 17 ही है, तो आप इसको 17 मल्टीप्लाइड बाय 10 कर देंगे तो आपका सैंपल साइज हो जाता है 170। और आपको जस्ट याद दिला रहा हूं मैं कि हमारे सर्वे फॉर्म में सिर्फ ये एक ही टेबल तो नहीं रहेगा ना, ऐसे मल्टीपल टेबल्स रहेंगे, तो हर टेबल में कितने आइटम्स है आप देख लेंगे। इफ सपोज वो 84 आ रहे हैं पूरे क्वेश्चनर में, कितने आइटम्स है, इफ सपोज 84, तो मल्टीप्लाइड बाय 10 कर देंगे आप तो आपका सैंपल साइज 840 का आ जाता है। ओके, सो दिस वे यू कैन जस्टिफाई। और एक है इसके बाद ननेली का एक डिसएडवांटेज है, ये बेंटलर चौक क्राइटेरिया कहते हैं इसको, कि यहाँ पे 10 की जगह 5 से मल्टीप्लाई करना है। जब आपके आइटम्स बहुत ही ज्यादा 125 के ऊपर वगैरह है, तो ये सैंपल साइज नले प्रिंसिपल से तो 1250 का हो गया, और आपको लग रहा है कि ये बहुत ज्यादा हो रहा है, तो फिर उस वक्त आप ये बेंटलर एंड चाउ क्राइटेरिया यूज कर सकते हो। उसके बाद है यूज ऑफ साइंटिफिक फॉर्मूले, और अभी जो सॉफ्टवेयर हमने यूज किए वो यही फॉर्मूले यूज करते हैं सैंपल साइज कैलकुलेट करने के लिए। 3 फॉर्मूले हैं, मैं क्विकली दिखा देता हूँ। एक स्लॉविन का फॉर्मूला, इसको येमिनीज भी कहते हैं, और एक प्रोपोर्शन बेस और मीन बेस। इसके लिए ये फॉर्मूले है ना, ये 2 फॉर्मूले यूज करके ही सर्वे मंकी और स्मार्ट सर्वे के जो सॉफ्टवेयर है यही फॉर्मूले यूज करते हैं वो। मैं ये समझा देता हूँ आपको क्विकली। स्लॉविन का फॉर्मूला, इसको येमिनी का फॉर्मूला भी कहते हैं। इसमें 2 ही चीजें आपको लगती है, एक है आपका पॉपुलेशन का साइज यानी कैपिटल एन, और दूसरा है ये ई यानी ये अल्फा है, एक्चुअली अल्फा यानी सिग्निफिकेंस लेवल, जो हम लोग 0.05 लेते हैं। ओके, और पॉपुलेशन का साइज एक एग्जांपल लेते हैं, उससे और क्लियर हो जाएगा। इफ सपोज मेरा पॉपुलेशन का साइज 1000 है और अल्फा मैंने 0.05 लिया है, ये दोनों फिगर्स आप ये फॉर्मूला में पुट अप कर देंगे तो आपका सैंपल साइज आता है 286। सो दिस वे यू कैन कैलकुलेट। और लास्ट मेथड मैं आपको बता देता हूं और फिर आपके क्वेश्चन आंसर्स लेंगे, 5 मिनट तो रखना चाहिए मैंने। ये आखिरी मेथड मेरी तरफ से, ये है आपकी सैंपल एडिक्वेसी मेथड। ठीक है, सैंपल साइज 2 तरीके से जस्टिफाई किया जाता है। किसी का माइक शायद ओपन रह गया है, प्लीज म्यूट कर लीजिए अपने आप को। सैंपल साइज जस्टिफिकेशन के 2 तरीके हैं, एक होता है प्री और दूसरा होता है पोस्ट। ओके, सोशल साइंस वाले जनरली यहां पे काम करते हैं, और जो साइंस इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी के जो रिसर्च स्कॉलर्स हैं वो मैंने देखा है बहुत सारे लोग इस पे काम करते हैं सैंपल साइज जस्टिफाई करते हैं। अभी मैं समझा देता हूं थोड़ा सा, ये प्री पोस्ट क्या है। आपने सर्वे करने से पहले ही सैंपल साइज फिक्स कर लिया तो उसको प्री कहते हैं, और प्री की 5 मेथड्स मैंने आपको समझा दी। दूसरी एक मेथड है पोस्ट,
पोस्ट ये बताती है कि आपका एक्सपेरिमेंटेशन हो चुका है ओके, और उसके बाद आप ये चेक कर रहे हो कि आपके जो रिजल्ट्स आए हुए हैं वो रिजल्ट्स को आपका सैंपल सही जस्टिफाई कर रहा है क्या, जिसको पोस्ट कहते हैं ओके। अभी पोस्ट में भी बहुत सारी मेथड्स है, पर एक मेथड मैं आपको समझा देता हूँ जिसको KMO कहते हैं, KMO टेस्ट, वो मैं आपको समझा देता हूँ। ये KMO, KMO का लॉन्ग फॉर्म है, आप SPSS का आउटपुट है एक्चुअली, ये लॉन्ग फॉर्म है ओके। ये मैंने जैसे एक रियल लाइफ एग्जांपल है मेरे कंसल्टेंसी का, ये प्रोजेक्ट का है, ये आ रहा है 0.884, और आपका ये KMO अगर 0.7 से ऊपर आ जाता है ओके, तो ये इंसिडेंटली यहाँ पे आ रहा है 0.7, ग्रेटर देन 0.7 अगर ये आ रहा है तो हम लोगों का सैंपल साइज एडिक्वेट माना जाता है। आप देख रहे हैं यहाँ पे मेजर ऑफ सैंपल एडिक्वेसी, और इट शुड बी ग्रेटर देन, दिस शुड बी ग्रेटर देन 0.7। अगर ये 0.7 से नीचे है तो आपको सैंपल साइज और बढ़ाना अपेक्षित है, जब तक ये KMO का मेजर 0.7 के ऊपर नहीं जाता है। सो दिस इज पोस्ट मेथड यू कैन से। तो मेरी तरफ से इनपुट्स खत्म हो गए हैं आज के लेक्चर के, खास करके सैंपल साइज डिटर्मिनेशन को लेके। इनपुट्स तो चलते ही रहेंगे क्योंकि मेरे पास स्टफ और ज्यादा है, 7 मिनट मैं डेलिबरेटली रख रहा हूँ, और विद द होप दैट कि आपकी तरफ से कुछ क्वेश्चंस आएंगे, अगर नहीं आते तो और मैं 7 मिनट बात कर लूंगा, पर फिलहाल मैं रुक रहा हूँ। प्रीति मैडम ओवर टू यू, कुछ क्वेश्चंस होंगे तो मैं डील करता हूँ उसके साथ। यस सर, फ्रेंड्स के क्वेश्चंस आहेत का, असतील तर सरांना विचारा, इफ यू हैव एनी क्वेरी यू कैन डिस्कस विथ सर। हेलो, यस सर, हेलो, गुड आफ्टरनून सर, दिस इज अंकुर सिंह सैनी फ्रॉम स्वर्णिम गुजरात स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी। सर, देखते हैं कि जैसे आपने बताया सैंपल साइजेस के बारे में, कुछ एक्सपेरिमेंटल रिसर्चेस हमने देखी हैं जिसमें जो सैंपल वो 10 भी लिया गया है, 10-12 है ना, और उसका पॉपुलेशन ज्यादा है, बट उसके बावजूद सैंपल साइज कम लेते हैं एक्सपेरिमेंटल रिसर्चेस में, और उसको डिफाइन करना है और वो क्यों लिया जाता है, उतना ही क्यों लेना चाहिए। ठीक है, देखिए सर, आज थोड़ा कुछ डिस्टर्बेंस आ रहा है वॉइस में ओके। अंकुर सर, आज जो चर्चा हुई है ना, ये मोस्टली हम लोगों का फोकस था सोशल साइंसेस में सैंपल साइज कैसे फिक्स करते हैं, और एक्सपेरिमेंटेशन में सैंपल साइज कंजर्वेटिव लिए जाते हैं, नो डाउट अबाउट दैट। जैसे आप बोल रहे थे कि 10-12, एक्सपेरिमेंटेशन में मेथड्स दो होती है, एक होता है आपका एनिमल या फिर प्लांट्स का, हम लोग अगर कुछ डिसेक्शन कर रहे हैं आपकी एनिमल की स्पेसिस, इफ सपोज रैट पे आप कोई एक्सपेरिमेंटेशन कर रहे हो, ड्रग एडमिनिस्टर करके कुछ निकालने की कोशिश कर रहे हो, और आपने रैट की अलग अलग स्पेसिस लेनी है, इफ सपोज 4 स्पेसिस आपने ली है रैट की, तो हर स्पेसिस में कितना सैंपल साइज होना चाहिए, इसको जस्टिफाई करने। जैसे आप बोल रहे हैं कि सर यहाँ पे तो हम लोग 5-5, 7-7 ऐसे कुछ रैट की हर स्पेसिस के सैंपल्स ले लेते हैं, वैसे प्लांट का भी होता है कि प्लांट के आपके अलग अलग सैंपल्स आप लेते हैं, और वो सैंपल साइजेस कंजर्वेटिव होते हैं, वो इतने बड़े नहीं आते, 400,000 वगैरह, उसको जस्टिफाई कैसे करते हैं उसके लिए सॉफ्टवेयर आते हैं। आप थोड़ा सा नोट भी कर लेंगे, और शायद आपको मालूम भी होगा सर कि आप जब स्कोपस में वगैरह जाते हो तो वो रिकमेंड करते हैं कि आप सॉफ्टवेयर से उसको जस्टिफाई करें। एक जो सॉफ्टवेयर मुझे मालूम है मैं यूज भी करता हूँ, वो है जी पावर, आप थोड़ा सा नोट भी कर लेंगे सर। जी पावर का सिर्फ ये है, एक तो फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, आप अभी भी गूगल स्कॉलर में डालेंगे तो ये फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड हो जाएगा, ओपन एक्सेस है, सिर्फ उसके लिए ना थोड़ा सा ट्रेनिंग की जरूरत है। आपको ये आपका एक्सपेरिमेंटेशन कंप्लीट होने के बाद जस्टिफाई करना होता है कि आपने जो सैंपल साइज लिया हुआ है वो एडिक्वेट है क्या, और वो आप जी पावर से जो आउटपुट आते हैं, मेरे ख्याल से एक ओपन EPI नाम से भी सॉफ्टवेयर है जो एक्सेप्ट हो जाता है स्कोपस में वगैरह, ये सॉफ्टवेयर यूज करके आप सैंपल साइज कैलकुलेट करिए, क्योंकि वहां पे आप जी पावर जब ओपन करेंगे वहां पे फैमिलीज आती है। एक मिनट मेरे पास है, मैं थोड़ा सा चेक करता हूँ, मैं है मेरे पास, दिखा देता हूँ मैं आपको, आई होप ये काम कर रहा है, ओपन करके देखता हूँ। Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Just a minute. मैडम मी स्क्रीन शेअर करतो आहे माझे. हो सर. हे जी पॉवरचं सॉफ्टवेअर दिसतंय मॅडम. हाँ सर, तुमची हो सर, आता ओपन झालं. ओके अंकुर सर, ये जी पावर का सॉफ्टवेयर है, ये होम पेज है और यहाँ पे ना थोड़ा सा ट्रेनिंग की जरूरत लगती है. ये आपकी फैमिलीज है कि आप कौन सी टेस्ट कर रहे हो. एफ टेस्ट जो वरायसेस के लिए की जाती है, टी टेस्ट है आपकी जो डिफरेंसेस के लिए, मीन डिफरेंसेस के लिए की जाती है, जेड टेस्ट जिसमें आप सीआर टेस्ट करते हैं. ये कुछ फैमिलीज है जो आपको सिलेक्ट करनी होती है. उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो ये सब ना थोड़ा सा जानने की जरूरत है. आप यूट्यूब पे वीडियोस भी देख सकते हो, ये आप देख सकते हो यहाँ पे रिग्रेशन वगैरह. ये कौन सी मेथड आप यूज करने वाले हो या आपने की हुई है वो सिलेक्ट करना होता है आपको, गॉट इट. और उसके बाद फिर ये इनपुट विंडो है, यहाँ पे इफेक्ट साइज आप पुट अप कर देंगे और ये कुछ आपकी अल्फा यानी 0.05 पे काम करते हैं और ये आपका बीटा पावर जो जनरली 0.8 हम लोग लेते हैं और यहाँ पे फिर आपका आउटपुट जनरेट हो जाता है. ये जो नीचे बटन दिख रही है कैलकुलेट की, यहाँ पे कैलकुलेट पे हिट कर दोगे तो ये आउटपुट जनरेट होता है यहाँ पे, राइट. और यहाँ पे आपका सैंपल साइज आ जाता है, ये जो दिख रहा है आपको टोटल सैंपल साइज यहाँ पे लिख के आ जाता है. और ये फिर आप रिपोर्ट कर सकते हो आपके स्कोपस में वगैरह. और ये एक्सेप्टेड है सर, जी पावर इज वेल नोन एंड रिकॉग्नाइज सॉफ्टवेयर. और स्कोपस ने आपने अगर जस्टिफिकेशन दे दिया कि यू हैव यूज जी पावर फॉर जस्टिफिकेशन ऑफ सैंपल साइज, सो दे विल इजिली एक्सेप्ट दिस पर्टिकुलर थिंग, दिस पर्टिकुलर जस्टिफिकेशन. अंकुर सर, और सर सोशल साइंसेज में सैंपल साइज छोटे हो सकते हैं? सोशल साइंसेस में सैंपल साइज छोटे हो सकते हैं प्रोवाइडेड, उसका कोई ऐसा फिक्स आंसर नहीं है सर. अगर आपने कुछ स्पेसिफिकेशंस दे दिए हैं, सपोज कि आपका पॉपुलेशन का साइज ही कंजर्वेटिव है, पॉपुलेशन का साइज ही आपका 100 के आसपास आ रहा है. जैसे इफ सपोज एक कोई हम लोगों को लाइब्रेरी साइंस का प्रोजेक्ट करना है और नागपुर में जो ग्रांटेड कॉलेजेस के लाइब्रेरियंस है उनका सर्वे करना है, और सपोज नागपुर में 100 ग्रांटेड कॉलेजेस है और 100 लाइब्रेरियंस रहेंगे, तो यहाँ पे आपका पॉपुलेशन का साइज लाख में नहीं जा सकता है. पॉपुलेशन का साइज ही आपका 100 है तो इसमें आप सैम्पलिंग कैसे करेंगे ना. तो इस वक्त फिर आपका सैंपल साइज कंजर्वेटिव आ सकता है, पर ये थोड़ा सा नेचर ऑफ द स्टडी देख के ही कमेंट कर पाएंगे, पर ये कंजर्वेटिव हो सकता है, नो डाउट अबाउट इट. ओके ओके थैंक यू सर, थैंक यू. हेलो हेलो पराग सर. हाँ सर बोलिए. जसं एखाद्याचं पी एच डी वर्क सुरू आहे की त्यांनी सॅम्पल अगोदर घेतलेले आहे, या सगळ्या फॉर्म्युलेनुसार जर त्याचे सॅम्पल्स वाढत असतील किंवा त्याचे जाऊन चेक करता येतं का वर्क सुरू झालेलं आहे हे सॅम्पल्स परत वाढवता येतात का, त्याची ते प्रोसिजर आहे? ठीक आहे, मी ऍड्रेस करतो या इश्यूला. आणि चांगला प्रश्न आहे आणि बिलकुल रियालिटीमध्ये जे प्रॉब्लेम्स येतात त्याच्याशी संबंधित आहे. आणि मी आता सांगतही होतो माझ्या लेक्चरमध्ये की बरेच साऱ्या रिसर्च स्कॉलर्सला हे माहितीच नसतं की काही मेथड्स आहे. मी तर पूर्ण पुस्तकाचं नाव सांगितलं ज्यात 189 पेजेस आहे की जे फक्त सॅम्पल साईज कसं फिक्स करायचं एवढं सांग, पण रिसर्च स्कॉलरला जनरली पी एच डीचं रजिस्ट्रेशन करतात तेव्हा एवढ्या डिटेलमध्ये माहिती नसतं. पण आता आज तुम्हाला कळलेलं, रजिस्ट्रेशन झालेलं आहे, सिनॉप्सिस तुमचा आरआरसी कडनं ऑलरेडी फायनल झालेला आहे, तर त्यात काय छेडछाड करता येईल का असा जर प्रश्न आहे तुमचा, तर याचं उत्तर माझं असं आहे की तुमचं सॅम्पल साईज इफ सपोज 400 घेतलेलं आहे तुम्ही, तर सगळ्यात आधी हे चेक करा त्याला जस्टिफाय कसं करता येईल. म्हणजे लिटरेचर रिव्ह्यू मेथड जी सांगितली मी त्यात 400 जस्टिफाय होते आहे का. जर जस्टिफाय होत नसेल आणि तुमचं 400 कमी पडतं आहे आणि लिटरेचर रिव्ह्यूच्या मेथडमधनं इफ सपोज ते
सातशे आठशे असं जात आहे, तर ते तुम्ही वाढवायला हरकत नाही. फक्त याच्यामध्ये कसं आहे की तुम्ही सॅम्पल साईज सिनॉप्सिस मध्ये जो लिहिलेला आहे त्याच्यापेक्षा कमी नाही घ्यायला पाहिजे. रिवाईज करून तुम्ही जास्ती घेताय कोणीच वाईट वाटून घेणार नाही, कारण तुम्ही जास्ती मेहनत करताय असं इंडिकेट होतं. आणि तुम्ही सॅम्पल साईज ऑलरेडी जास्ती लिहिलेला आहे सिनॉप्सिस मध्ये आणि कमी लोकांचा सर्वे करता आहात, तर ते मग योग्य वाटत नाही. पण रिवाईज करून जर जास्ती होत असेल तर नक्की करायला हवं सायंटिफिक मेथडने. वाढलेली संख्या परत मग मेंशन करावं लागेल ना? हो हो, प्रोसिजर सांगायची की तसंही सर ऑनेस्टली सांगतो की जेव्हा फायनल व्हायवा होतो पीएचडीचा त्यावेळेला सिनॉप्सिस सहसा कोणी बघत नाही सर. सहसा म्हणतोय मी की तुम्ही सिनॉप्सिस मध्ये काय लिहिलेलं त्याची चर्चा जनरली होत नाही. तर तुम्ही जर लार्जर सॅम्पल साईज आणि एक व्यवस्थित सायंटिफिक पद्धतीने जर करता आहात, तर बघा सर इथे सगळ्यांचाच उद्देश काय आहे की तुमच्या चुका काढणं हा उद्देश कोणाचाच नाही आहे, एक्झामिनरचाही नाही आहे आणि युनिव्हर्सिटीमध्ये जे ऑफिशियल्स तुमच्या कॉन्टॅक्टमध्ये येतात रिसर्च सेंटरचे असो तुमचे सुपरवायझर असो यांचा उद्देश खूपच प्रामाणिक आहे की तुम्ही जे काही करता आहात ते इमानदारीने केलं पाहिजे आणि त्याला काहीतरी रिसर्च व्हॅल्यू असली पाहिजे आणि काही त्याला जस्टिफिकेशन असलं पाहिजे. आणि तुमचा प्रयत्न तोच दिसतोय सर की तुम्ही बेटर करण्याचा प्रयत्न करता आहात. सिनॉप्सिसच्या वेळेला माहिती नव्हतं, आज कळलेलं आहे, तर त्या पद्धती मी वापरण्याचा प्रयत्न करतोय. आणि युनिव्हर्सिटीकडनंच ट्रेनिंग प्रोग्राम झालेला, त्यातनं जर तुम्हाला नवीन मेथड्स कळतात आहे आणि तुम्ही यूज करता आहात तर त्यात तसं मला नाही वाटत आपण मॅनिप्युलेशन नाही करत आहे, आपण बेटरमेंट करतोय. जर तुम्ही तुमच्या सिनॉप्सिसमध्ये चेंजेस करता आहात तुमचं काम सोपी व्हावं म्हणून त्याला मॅनिप्युलेशन म्हणतात, पण तुम्ही तुमच्या सिनॉप्सिसमध्ये चेंजेस करता आहात बेटरमेंट करता इम्प्रूव्हमेंट करता, तर ऑब्विसली ही तर वेलकम आयडिया आहे. मला नाही वाटत की कोणी वाईट वाटून घेईल जर तुम्ही सायंटिफिक पद्धती वापरत आहात. हॅलो, गुड आफ्टरनून सर. यस, जय श्री मॅम. हा मॅडम. सर, आय जस्ट वॉन्ट टू कन्फर्म दॅट द स्टॅटिस्टिक प्रोव्हाइडेड बाय डीईएस ऑर ईपीडब्ल्यू ऑर इकॉनॉमिक सर्वे कॅन वी यूज इट टू डिसाइड अवर सॅम्पल साइज? देखिए, वो जो इंफॉर्मेशन है आपके सर्वे वाली दैट यू कैन यूज फॉर साइटिंग द फिगर, जैसे पॉपुलेशन का साइज क्या है वो वहां से आपको मिल जाएगा, सैम्पलिंग फ्रेम के लिए आपको वो मिल जाएगा. और अभी जो सॉफ्टवेयर में पॉपुलेशन का साइज वो मांग रहा है वो पॉपुलेशन का साइज आपको ये जो रिपोर्ट है यहां से मिल जाता है, तो यू कैन ऑलवेज यूज दैट एज अ रेफरेंस कि आपको पॉपुलेशन का साइज कहां से पता चला. यानी इट इज अ फीडर, इट इज नॉट अ बेस, इट इज अ फीडर. कि हम लोगों को जो सैंपल साइज कैलकुलेट करने के हैं उसको जो रिक्वायर्ड इनपुट्स लगते हैं वो इनपुट्स आपने कहां से लेके आए, तो ऑब्वियसली गवर्नमेंट रिपोर्ट से अगर आप ले रहे हो तो वो सब्सटेंशिएट हो जाता है. सो नथिंग रॉन्ग यूजिंग दैट पर्टिकुलर रिपोर्ट. हेलो, यस सर, एक नुकतंच जे इलेक्शन झाले आता तर त्याच्यात जे एक्झिट पोल्स आले आणि बऱ्याचदा ते खोटेही निघतात आणि चुकतातही. आता नुकतं त्याचं उदाहरण बघितलं आपण बिहारचं, एक्सप्लेन करून सांगता का सर काय म्हणजे एक्झॅक्ट काय प्रोसेस? जस्ट फॉर नॉलेज. एक्झिट पोल हा सर्वेचाच प्रकार आहे आणि याच्यामध्ये ना सर रिझल्ट्स म्हणजे प्रेडिक्शन आणि रियालिटी मधले रिझल्ट याच्यामध्ये जो मिसमॅच येतो त्याच्यामध्ये सॅम्पल साईज पेक्षा सॅम्पल प्रोसिजर जास्त डिटरमाईन करते. हे रिझल्ट मध्ये तफावत येण्याचं मुख्य कारण हे आहे की तुमचं सॅम्पल रिप्रेझेंटेटिव्ह आहे का. सॅम्पल रिप्रेझेंटेटिव्ह असणं म्हणजे काय, तर तुम्ही तुमचा जो टार्गेट पॉप्युलेशन आहे त्याच्यामध्ये जी विविधता आहे ती विविधता कोणत्या सेन्समध्ये असू शकते, की तुमचा जो जिओग्राफिक पॉकेट आहे जसं स्टेट लेवलचे इलेक्शन आहे तर पूर्ण स्टेट मधले जे तुमचे 28 काय म्हणतात त्याला जिल्हे, सॉरी आपले स्टेट मध्ये मला वाटते 36 जिल्हे आहेत महाराष्ट्रात, आणि या पूर्ण 36 जिल्ह्यांमधनं तुम्ही सॅम्पल्स घेतले का. आता 36 जिल्ह्यांमध्ये फक्त आपण नागपूर जरी पकडला तरी नागपुरात 14 तालुका प्लेसेस आहे, प्रत्येक तालुका प्लेसेसमध्ये 8-8, 10-10 गावं आहेत, त्या सगळ्यांमधनं तुम्ही सॅम्पल्स घेतलेले आहेत का, म्हणजे जिओग्राफिक कव्हरेज पूर्ण झालेलं आहे का. आणि त्याशिवाय जी डेमोग्राफिक हेट्रोजिनिटी ज्याला आपण म्हणतो
प्रत्येक एज ग्रुप मधनं सॅम्पल्स घेतले का, जेंडर्स मधनं सॅम्पल्स घेतले का आणि सॅम्पल रिप्रेझेंटेटिव्ह आहे का त्याच्यावर बरंच डिटरमाइन करतं. कारण तुम्हालाही माहिती असतं की पॉलिटिकल इन्फ्लुएन्स आपल्या इथे जो आहे, पॉलिटिकल पार्टीजचा इन्फ्लुएन्स हा प्रत्येक 100-150 किलोमीटरला चेंज होत जातो. तर तुम्ही प्रत्येक जॉग्राफिक पॉकेटमधनं जेव्हा सॅम्पल घ्याल तर ओपिनियन कदाचित त्याचा समावेश व्यवस्थित होणार आणि रिझल्ट कदाचित प्रिसाईज मिळतील. तर मला वाटतं हे एक कारण असू शकतं. सॅम्पल साईज पेक्षा सॅम्पल प्रोसिजर मला एक कारण वाटतं की रिझल्ट मध्ये तफावत येणार. थँक्यू सर. एनी मोर क्वेश्चन? सर आय थिंक नाही आहेत क्वेश्चन. ठीक आहे ना मॅडम. ओके सर, थँक्यू सो मच. सर आता आपण ब्रेक घेऊया आणि 12:30 नेक्स्ट सेशन चालू करू. ठीक आहे ना मॅडम. 12:10 होतात आता. मी आता मीटिंग थोडी बंद करते सेव्ह करण्यासाठी, 5 मिनिटांनी परत चालू करते सर. ठीक आहे मॅडम. ओके फ्रेंड्स. ओके मॅडम. ओके मॅडम. Yeah.